झंकार झंकार में बैंक्वेट वेंकट हॉल सर, बिल्कुल सही आपकी यादाश्त, बिल्कुल सही। और सर दूसरा ये है कि सर इतने नोटिस जा रहे हैं कि कोई वो कहता है जैसे सुधीर जी ने कहा कि भाई 40 नोटिस आ गए, 30 नोटिस आ गए, तो ऐसे ही मेरी किसी से मजाक में टहलने के टाइम बात हुई, मैंने कहा दिस इज द प्रोफेशनल अपॉर्चुनिटी टू मेंबर्स, बोले प्रोफेशनल अपॉर्चुनिटी तो है लेकिन बोले इतने क्लाइंटों से इतने पर्सनल रिलेशन बन जाते हैं कि बोले यदि नोटिस आता है तो थोड़ा सा हर्ट भी करता है, क्योंकि कहीं ना कहीं आपस में इतने रिलेशन हो चुके होते हैं कि वो नोटिस भी पिंच करने लगते हैं सीए को कि किसी क्लाइंट के पास नोटिस आ रहा है। तो प्रोफेशनल अपॉर्चुनिटी तो जरूर है पर सर कहीं ना कहीं पर्सनल रिलेशन भी होता है। विद दीज वर्ड्स सर आई रिक्वेस्ट श्री वैद्यनाथ जी फॉर योर डिलीवरी सर। हाँ थैंक यू श्री जी, डियर सुधीर जी, अजय जी, सतीश जी एंड आई कैन सी शारदा जी सिटिंग देयर, आई कैन सी वेद मित्तल जी सिटिंग देयर इन द लॉबी। नॉर्मली इन द वेबिनार दिस जूम लॉबी लुक्स लाइक ए पार्लियामेंट लॉबी ना, पीपल वॉचिंग ओवर हियर। Now, Mohan ji also, I can see Mohan ji sitting here. Friends, Patpatgarh Studies Circle has been always closer to my heart, dear to my heart and near to my heart always. And they had always the privilege and I say, yes, I have been associated since beginning with this Patpatgarh Studies Circle. I can still recall that I had come to deliver a talk in the Jhankar banquet on the first day and that was on tax audit report, which was a new tax audit report of 32 clauses, again 13 clauses which has come. It was a jam-packed auditorium that day on jam banquet, the Jhankar banquet where I have delivered a talk on that. And you would have noticed I have not been delivering much talk for the last 6 months, or 4-5 months, mainly because of this pandemic. And my request to all those who came to talk to me, I say I'm focused only on providing relief on this what corona, etc., and attending people, professional colleague, brother, sister, brothers, all those people who have been affected. So my Isaac, put all your energy on taking care of this. And as we know, Delhi had a very difficult time in the month of April and May, and we lost many years and years on account of this corona. And then the focus was entirely on this corona crisis, etc. For the last 10-15 days, there needs to be a little bit relaxation. I got a call from the institute that a program is being conducted by the NRC and you need to be a speaker. And one thing which I always keep in mind is, as a past president, I am a property of the institute. If a phone call comes from institute or an NRC, come what may not, unless there are other very compelling reasons, I have to say yes to their program, etc. So I did a program 15 days back, I believe, on the same topic on 148 for the NRC. Satishji, my voice is clear? Yeah, sir. So I did a program on this 148. And thereafter, there was many phone call. Now you have started speaking, please come to, et cetera. And then I said, see that Patpatgarh Studies Circle will be the first where I will deliver the talk. So I'm back here on Patpatgarh Studies Circle because of my love and affection, which I especially enjoy from the Patpatgarh Studies Circle. I still do recall my visit in the late night evening to the various societies of the Patpatgarh in the year 2003 and 6. And we used to knock at them in the night and make disturb many people at the dinner table or maybe just going to the bed about 10:30 onwards. I still recall all the love and affection you have bestowed upon me, and that's a special reason for the purpose. And now coming to this 148, I always say income tax people are visionary. One thing which sometimes stuck to me, that how can income tax people can have a race with this pandemic? In the year 2020 December, sorry, 19 December, we all know there is an allegation going on against China that Wuhan lab, they were testing something and this coronavirus was created there. But I still wonder that income tax people has a vision that this something is coming like corona. So in September 19, they first started with this faceless assessment. Nobody would have ever thought that faceless assessment will be required for pandemic. ITO se haath nahi milana hai, isliye ye faceless karni padegi. To kahin na kahin income tax walon ka dimag kaam kar raha tha, ye pandemic aayega 2019 ka. But it gives valid reason to find out ki inko kaise khabar lagi ki 2019 ke December mein pandemic aayega, ye corona aa raha hai. Ye janam kahan se hua, kaise hua, income tax walon se puchna padega.
तो इन्होंने तो अपना फेसलेस असेसमेंट कर दिया, भाई मिलो मत ना, हाथ मत मिलाओ, शीशे से दूर से देखो, और ज्यादा जरूरत पड़ेगी तो वीडियो पे आके बात कर लेना, वरना मत करना। ये तो पहली पहले पहले राउंड की बात थी, जब वो क्या कहते हैं उसका पहली वेव आई। जब दूसरी वेव आई तब भी इनको खबर लग गई कुछ, दिल्ली में तो 15 अप्रैल के बाद आई थी, 10-12 अप्रैल के बाद, इनको तो 31 मार्च को आ गई। तो इन्होंने कहा भाई यार ये तो बहुत लोग फ्री घूम रहे हैं, इन सब के हाथ में 148 के नोटिस बार। अब सुधीर जी कह रहे थे, सतीश जी कह रहे थे, यार अजय जी कह रहे थे, भाई कितने लाख नोटिस बट गए, किसी को कोई हिसाब नहीं है, कितने लोग अफेक्टेड है, तेरे को कितना हो गया, तेरे घर में कितने, मेरे घर में कितने। वो पेंड अप्रैल मई में पता लगा ना, जिससे पूछा उसको तकलीफ हो गई, उसको बुखार हो गया। आज की डेट में 148 का वही हाल है कि जिससे पूछो जहां पूछो उसको 148 सुनते ही खबर आती है। मैं अपने व्हाट्सएप के कुछ मैसेज भेजता हूं तो सीए को तो मुझे समझ में आता है 148 के लिए, लेकिन डॉक्टर वाले ग्रुप में पूछता हूं तो उनको बड़ा इंटरेस्ट आ रहा है, यार ये क्या हो रहा है, को पता लगा उसके यहां भी 2-4 बट गए। और जिसके नहीं बटे तो आज की डेट में एग्जाम्पल और एक देता हूं भाई, पुराने जमाने में ये कहते थे कि भाई लड़की की शादी करनी है तो पता लगाओ कि भाई लड़के वाले पैसे वाले हैं नहीं। तो एक बात कहते थे भाई तेरे यहाँ इनकम टैक्स की रेट नहीं हुई तो ये कैसे मान ले कि पैसे वाला है तू। अगर जब सरकार आई नहीं पूछने घर पे ढूंढने के लिए कि तुम्हारे पैसे कहाँ छुपे हैं तो पैसे साहूकार कैसे मान ले। आज की डेट में वही परिभाषा दोबारा से लग गई, जिसको 148 नहीं मिला वो साहूकार किस बात का, वो तो बिजनेसमैन ही नहीं, वर्किंग ही नहीं, किसी की पता लगा कि पैसे ले ही रहा है ये, कि 148 आया नहीं इसके यहाँ तो। और जितके जितने आए अब गिनते गिन लो, बाकी कुछ करने की जरूरत नहीं, उतना बड़ा साहूकार। तो अभी कोई 148 लेके आ जाए और ये कह दे कि साहब मेरे पैसे नहीं है, वो नामुमकिन सी बात है। पैसे तो हैं, कैसे हैं और कहाँ हैं वो सरकार ढूंढ रही है आपसे 148 का नोटिस बात। यहां तक तो बात ठीक थी, तो सरकार को ये पता लगा कि साहब ये पुराने वाली जो स्कीम है 31 मार्च की, अगर इसमें नए नोटिस बांट दिए तो हमारे को कोई याद नहीं करेगा, कोई हलचल नहीं होगी। लोगों को पता तो चलना चाहिए इनकम टैक्स में क्या होगा, और कुछ लोगों को काम मिलना चाहिए, नहीं तो वो बेरोजगार हो जाएंगे। मार्च 2020 के बाद एक भी असेसमेंट नहीं हुई, मार्च 2020 के बाद किसी के यहाँ सीएट अपील ने कोई बहुत ज्यादा ऑर्डर डिस्पोज ऑफ नहीं किए, तो बोले सब चार्टर्ड अकाउंटेंट खाली घूम रहे हैं। और सरकार का काम है जॉब देना, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना, वो भी बहुत एक जरूरी काम है। तो सरकार ने वो जॉब क्रिएट करने के लिए कहा भाई सबको 148 बांट दो, जिसके घर में गया वो बिजी, जिसके सीए के काम करेगा वो बिजी, उसका अकाउंटेंट बिजी, सब बिजी हो जाएंगे। तो मुझे नहीं लगता कि किसी के जिंदगी में भी इतनी स्क्रूटनी असेसमेंट हुई होगी, तो सबके 148 आ गए। और रीजन मैं देखता हूं कई लोगों को तो बड़ी हैरानगी हो रही है कि सिर्फ AIR की इंफॉर्मेशन उठाई और उसमें पता लगा तुमने तो ये ट्रांजेक्शन कर रखी है, इसके बेसिस पे 148। तो ये तो एक सरकार ने 148 बनाने का कारण बनाया। दूसरा, सरकार ने सोचा अगर पुरानी स्कीम होगी तो जॉब उतना नहीं आएगा, इन वकीलों को भी मेरे जैसे लोगों को भी कुछ काम देना जरूरी है। तो सरकार ने कहा कि भाई ये देखो ये जो झगड़े हैं इसमें कोई कानूनी पेचीदगी भी डाल देनी चाहिए। तो उसके लिए सरकार ने उठक बैठक करके फरवरी के महीने में एक नई स्कीम निकाल दी। अब जब नई स्कीम निकाली तो किसी ने सोचा ही नहीं कि भाई नई और पुराने का तो झगड़ा हो जाएगा। आज की डेट में तो भाई पुरानी कढ़ाई साफ करके नई कढ़ाई में हलवा बनाया जाता है। अब नई पुरानी कढ़ाई रखी रखी और उसी के अंदर आपने हलवा बना दिया, तो पुरानी भी कभी मजा आ रहा है, नई कभी मजा आ रहा है। तो दोनों टेस्ट सरकार लेना चाह रही है और उसी की वजह से आज ये लेक्चर है और मैं आज बिजी हूँ इस काम के लिए। भाई आपको लेक्चर दूँ 2 घंटे के लिए, 1 घंटा मैं बोलूँ और फिर आपको सुन के आपके जवाब जो भी हो उसके बारे में चर्चा करें। अब कमिंग टू दैट, सर गवर्नमेंट का एक पर्पस और सोल हो रहा है इससे, सबका साथ सबका विकास, सबको जो मतलब काम मिल गया। तो कह रहा हूँ सबका, पहले था ना वो एक क्या विवाद से विश्वास, तो मैंने कहा विवाद होगा तभी तो विश्वास होगा, उसमें खूब विवाद किया, 125% लगाएंगे, सब हमको बिजी कर दिया, खूब रिट लगी, वो विवाद से विश्वास हो गया उसके अंदर। और आज की डेट में ऐसा विश्वास हो गया, पार्टी क्लाइंट तो विश्वास कर रहा है और वो जो आज की डेट में पोर्टल मिला है वो विश्वास ही नहीं करता।
वो तो पानी के पत्ते की तरह चिकना हो गया, पानी डालो पता ही नहीं कहाँ जा रहा, अंदर जाता ही नहीं। अब कुछ भी अपलोड करो लेता ही नहीं, कहता है होता ही नहीं बस अब अपलोड। तो सरकार ने इस बात को ध्यान में रखते हुए कि भाई क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, अब ये दो स्कीमों का झगड़ा चल रहा। पहले मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं कि क्या लड़ाई है और कहां हम खड़े हैं आज की डेट में, क्या करना है, ये आपके मन में सारी अच्छी चिंता की बात है। पहले तो मैं पुराना कानून बता दूं कि भाई पुराना कानून सब लोगों को पता होगा भाई क्या था। कानून में तीन चीजें बहुत स्पष्ट थी कि भाई सरकार असेसमेंट ईयर खत्म होने के 6 साल तक के केस खोल सकती है, एक कानून ये था सिंपल था। और उस कानून के हिसाब से 2013-14 के केस 31 मार्च 2020 तक खुल सकते थे, क्योंकि वो पेंडेमिक हो गया तो सरकार ने एक नोटिफिकेशन निकाल के उसका पीरियड टाइम टू टाइम एक्सटेंड करके जून 2020 तक लेके कि भाई नहीं फॉरी जून 2021 तक पहले टाइम टू टाइम बढ़ाया और उसको 2021 तक लेके। दूसरा कानून ये था कि 4 साल तक के केस खुल सकते हैं अगर आपका ओरिजिनल असेसमेंट 143(3) में हुआ है और आपके ऊपर ये एलिगेशन आता है कि यू हैव फेल्ड टू डिस्क्लोज ऑल फुल्ली एंड ट्रूली ऑल पर्टिकुलर्स। ये एक एडिशनल कंडीशन थी जो आपको फुलफिल करनी पड़ती थी सरकार को कि 4 साल से ज्यादा के बाद केस खोलने में अगर 143(3) में होता। तो हम नॉर्मली कहते थे कि अगर 143(3) में केस हो गया तो 4 साल के बाद खोलना सरकार के लिए आसान नहीं होगा। और तीसरा था फॉरन असेट्स के बारे में, जहां सरकार ने एक 12 साल ऊपर प्रोविजन 16 साल लगा दिया कि हम उनके केस खोल सकते हैं फॉरन असेट्स के बारे में। ये तीन प्रोविजन काम कर रहे थे, 4, 6 और ये फॉरन असेट्स के बारे में। अब सरकार ने कहा कि साहब ये चीजें हमें पसंद नहीं आ रही, और 1 फरवरी 2021 को नया बजट पेश किया, 25 फरवरी को पार्लियामेंट से पास हुआ, 27 को वो नोटिफिकेशन होके 31 मार्च को वो इंप्लीमेंट भी हो गया, और जिसमें सरकार ने कहा कि अब हम जो केस खोल सकते हैं वो 3 साल तक के खोल सकते हैं असेसमेंट ईयर खत्म होने के बाद। तो उसका मतलब ये हो गया कि 17-18 असेसमेंट ईयर जिसकी 31 मार्च 2018 को हो गया, तो 31 मार्च 2021 को 3 साल हो गए और 1 अप्रैल 2021 को वो केस नहीं खुल सकता था क्योंकि वो 3 साल से ज्यादा का केस हो गया। दैट्स व्हाई द प्रोविजन, क्योंकि जब कुछ नई चीज की जाती है तो पुरानी चीज को भी छेड़ना होता है। अब सरकार का मतलब तो ये था कि 3 साल के नहीं खुलने चाहिए, जब वो सरकारी टेबल पे बनने लगा बिल तो उन्होंने कहा तो गड़बड़ हो जाएगी, एक कानून लगा देते हैं कि 10 साल तक के केस खुल सकते हैं बशर्ते कि उसमें 50 लाख से ज्यादा की इनकम एस्केप की गई हो और जो इनकम रिप्रेजेंट कर रही हो इन द फॉर्म ऑफ लैंड व्हाट वी कॉल इन द फॉर्म ऑफ एसेट्स विच इज कॉल्ड लैंड बिल्डिंग शेयर सिक्योरिटीज बैंक बैलेंस लोन्स एंड एडवांसेस। कि आपने कोई नंबर दो की प्रॉपर्टी खरीद रखी है जिसमें नजर आ रहा है कि इतना पैसा इन्वेस्ट हुआ है, आपने किसी को उधार पैसे दिए हुए हैं या आपके बैंक का बैलेंस है जो अनडिक्लेयर्ड नहीं है, लेकिन बाकी डिबेट डिडक्शन ठीक मिली नहीं मिली, खर्चे गलत क्लेम हुए नहीं हुए, ये चीजें इसमें नहीं आएंगी। तो ये सरकार ने एक कानून बना दिया नया। जब ये नया कानून बनने लगा तो सरकार ने एक नई परिभाषा निकाली और वो परिभाषा पढ़ने लायक है अपने आप में, क्योंकि सरकार के बजट में उस सरकार ने उन बातों को कहा था। सरकार बर्बाद एक्सप्लेनेशन गिवन कि आज की डेट में हमारे पास इतनी सारी इंफॉर्मेशन आती है AIR से, हमारे पास इंफॉर्मेशन जो हमें 285BA में फाइनेंशियल स्टेटमेंट फाइल करनी होती है, जिससे हम परचेज करते हैं सेल करते हैं वो TDS से इसकी डिटेल देता है, जो और ट्रांजेक्शन होती है एक्सचेंज में होती है कहीं और होती है उसकी बैंक से होती है वो इन्फॉर्मेशन फाइल करनी होती है। तो उन्होंने कहा हमारे पास ये सारी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस करने के हिसाब से अब 3 साल के ज्यादा के हमें केस नहीं खोलने की जरूरत है, इसलिए हमें ये पीरियड रिड्यूस कर रहे हैं। लेकिन क्यों 10 साल कर रहे हैं 6 से, वो किसी ने जवाब नहीं दिया उस बात के ऊपर। अब ये वर्कआउट करने के लिए सरकार ने एक नई पॉलिसी बनाई कि अब अगर केस खुलेंगे, क्योंकि 3 साल का पीरियड कर दिया तो हमें वो कंडीशन भी रिलैक्स करनी पड़ेगी कि भाई केस किस शर्तों पे खुल सकते हैं। पहले तो एक मेन मुद्दा था वेयर द असेसिंग ऑफिसर हैज रीजन टू बिलीव दैट इनकम हैज एस्केप्ड असेसमेंट देन ही कैन रीओपन द असेसमेंट, और उसको खोलने से पहले एक रीजन लिखने पड़ते थे और उस रीजन को जस्टिफाई करना पड़ता था। तो ही हैज ए रीजन टू बिलीव और उसकी सेटिस्फेक्शन होती थी तो वो केस खुलता था। अब सरकार ने कहा कि यार ये बड़ा लंबा झगड़ा है, इसको बदल देते हैं, वेयर द इनकम हैज एस्केप्ड असेसमेंट
उसके बाद पे असेसिंग ऑफिसर उसको खोल सकता है कि यहाँ इनकम एस्केप कर गई तो हो गया। अब अगला सवाल ये आएगा कि इनकम एस्केप कर गई, ये कैसे पता लगेगा कि इनकम एस्केप हो गई है? उसके लिए सरकार ने दो एक्सप्लेनेशन बनाई, और आप अगर चाहें तो मैं थोड़ा सा शेयर स्क्रीन करके प्रेजेंटेशन आपको दिखा, उसमें ले जाता हूं प्रेजेंटेशन वाले मोड में अगर खुल जाए तो। एक मिनट दे दो मुझे जरा से थोड़ा सा। Can you see my screen now? Sir, you are on the screen, but screen. एक मिनट में मैं खोजा भी कर देता हूँ। एक मिनट कर देता हूँ। आ गया स्क्रीन पे? आ गया नहीं आ गया? आ गया सर, बिल्कुल आ गया, पूरी दिखाई दे रहा है। आ गया जी, बिल्कुल आ गया। आ गया ना? हाँ बिल्कुल आ रहा है सर। ओके, मैं थोड़ा सी चीज पढ़ा भी देनी चाहिए ना कि अब ये सरकार ने परिभाषा दी थी ड्यू टू आप बोल्ड वाला पोर्शन सरकार का, देखिए ऊपर वाला बोल्ड पोर्शन कि हमने जो 147 की प्रेजेंट स्कीम बनाई हुई है, 153A की स्कीम बनाई हुई है जो 2003 से चल रही है, हाउवर द एक्सपीरियंस विद दिस प्रोसीजर हैज बीन नो डिफरेंट लाइक द प्रोविजन ऑफ ब्लॉक असेसमेंट, दीज प्रोविजन हैव आल्सो रिजल्टेड इन ए नंबर ऑफ लिटिगेशन ड्यू टू एडवांसमेंट ऑफ टेक्नोलॉजी द डिपार्टमेंट इज नाउ कलेक्टिंग ऑल इरेलेवेंट इंफॉर्मेशन रिलेटिंग टू ट्रांजेक्शन ऑफ टैक्स पेयर फ्रॉम थर्ड पार्टी अंडर सेक्शन 285BA ऑफ द एक्ट। Similarly, information is also received from other law enforcement agency. This information is also shared with the taxpayer through annual information. और उसके बेस पे सरकार ने कहा, therefore, assessment or reassessment or recomputation of income to large extent is information driven. In view of there is a need to completely reform the system, तो इन्होंने उस सिस्टम को रिफॉर्म कर दिया और कहा कि भाई ये नई स्कीम हम ले आए, और नई स्कीम में क्या लेकर आए? If income chargeable to tax हैज एस्केप, पहले था रीजन टू बिलीव, ये हटा दिए। अब इसके बाद कहा कि इंफॉर्मेशन किस बेस पे होगी? अब इंफॉर्मेशन के बेसिस बनाए ये दो, वेयर असेसिंग ऑफिसर किस बेसिस पे कहेगा कि इनकम एस्केप कर गई है असेसमेंट में, कोई एनी इंफॉर्मेशन फ्लैग्ड इन द केस ऑफ द असेसी फॉर द रेलिवेंट असेसमेंट ईयर इन अकॉर्डिंग विद द रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रेटजी फॉर्मुलेटेड बाय द बोर्ड फ्रॉम टाइम टू टाइम। ये सारी कंप्यूटर ड्रिवन होगी, जैसे AIR से और से कहीं से प्रॉपर्टी के कागज आ गए, ये आ गए, वो आ गए, उसके बेसिस पे कोई इंफॉर्मेशन आ गई तो वो सजेस्ट करती है कि आपकी इनकम एस्केप कर गई। जैसे आपने 2020 में कोई प्रॉपर्टी खरीद ली 1 करोड़ रुपए की और आपकी रिटर्न आती है 3 लाख रुपए की, और उस रिटर्न में कहीं 1 करोड़ की प्रॉपर्टी का जिक्र नहीं आ रहा, पता नहीं लग रहा, तो ये ट्रिगर हो जाएगा कि साहब ये 1 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी, क्योंकि ये वो पॉइंट होगा जो 143(2) से निकल गया। तो 143(2) का पीरियड अब हो गया 3 महीने का रिटर्न फाइल असेसमेंट ईयर खत्म होने के बाद। जो आपने 2021 की रिटर्न फाइल की थी उसकी लास्ट डेट 31 मार्च 2021 तक चली गई थी अल्टीमेटली, और उसका टाइम पीरियड नोटिस इश्यू करने का 30/6/2021 था। आज की डेट में 143(2) नहीं दिया जा सकता, लेकिन क्योंकि वो असेसमेंट ईयर 2021 है तो नए प्रोविजन के अंदर 31 मार्च 2024 तक उसका 148 किया जा सकता है। और असेसिंग ऑफिसर को ये पता लगता है कि आपने कोई प्रॉपर्टी 1 करोड़ की खरीदी थी, आपकी रिटर्न 5 लाख की आ रही है, और जिससे ये नहीं पता चल रहा कि ये 1 करोड़ रुपए आपके कहाँ से आए थे और क्या वर्किंग आई थी, तो ये सजेस्ट कर रहा है कि आपकी इनकम एस्केप कर गई। दूसरा,
कोई आपकी रिटर्न के अंदर सीएनएजी वाले ने ढूंढ लिया कि साहब ये रिटर्न की असेसमेंट या ठीक नहीं हुई, कोई ये उन्हें असेसमेंट करते समय गलती कर दी है, तो वो उसके बेसिस पे आपकी हो जाएगी। ये दो फैक्टर आपके लिए हो गए जिसके बेसिस पे उसकी रीअसेसमेंट हो सकती है। अब सवाल आ गया सर्च का, कि सर्च की भी असेसमेंट आप 153A सी में होती है, तो बोले नहीं ये भी बंद, आज की डेट में 153A या 153C भी बंद हो जाएगा। अब सर्च के केस में यह ऑटोमेटिकली माना जाएगा कि 3 साल की इनकम एस्केप कर गई, तो 3 साल के नोटिस, जिस साल में सर्च हो उससे पहले 3 साल के नोटिस, यानी कि आज की डेट में किसी के यहाँ 25 जुलाई 2021 को सर्च हुई है, जैसे अभी वो उसके दैनिक भास्कर वाले के हुई है, तो उसके 3 साल पिछले 18, 19, 20, 21 ये तीनों साल उसके असेसमेंट के खुल गए ऑटोमेटिकली, उसमें कोई 148 वाला नोटबुक उसकी इंक्वायरी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसी तरह किसी की 132A में बुक्स ऑफ अकाउंट सीजर होके आ जाएंगी, सर्वे हो जाएगा तो उसके केस में भी, लेकिन सर्वे के केस में प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा, मैं आपको बाद में बताता हूँ। और एक किसी के केस में जैसे 153C होता था, उसके केस में भी 3 साल खुल जाएंगे, लेकिन उसके खोलने के लिए असेसिंग ऑफिसर को सेटिस्फाइड होना पड़ेगा, उसके असेसिंग ऑफिसर को, सर्च वाले को नहीं, विद द प्रायर अप्रूवल ऑफ द डेट कमिश्नर, प्रिंसिपल कमिश्नर, कि आप इसकी जो कैश बैंक बैलेंस मिला है ये इसको पर्टेन करता है, या इसकी बुक्स ऑफ अकाउंट एटसेट्रा इसकी इसको पर्टेन करती हैं, तो इसके ये केस 3 साल के ऑटोमेटिक खुल जाएंगे, और 50 लाख से ज्यादा का हो जाएगा तो 10 साल के खुल जाएंगे। और 50 लाख पर शर्त वही लगेगी जो कैश है, बैंक बैलेंस, प्रॉपर्टी, लैंड, बिल्डिंग एटसेट्रा, बाकी उसके और झगड़े पे वो केस नहीं खुल सकता। अब जब ये काम हो गया तीनों खुलने का, तो अब उसके पास क्या रह गया एओ के पास, कि एक तो ये आ गया कि उसको पता लगा कि आपने प्रॉपर्टी खरीदी 1 करोड़ से ज्यादा की और रिटर्न से मैच नहीं कर रही, तो ये नहीं है कि वो आपके हाथ में सीधा 148A पर पकड़ा देगा। अगर ऐसी इंफॉर्मेशन आती है तो वो पहले अपने लेवल पे इंक्वायरी करेगा, अपने लेवल पे वेरीफाई करेगा, और ये वेरीफाई करने के लिए उसे फिर अपने प्रिंसिपल कमिश्नर की अप्रूवल लेनी पड़ेगी। जब वो वेरीफाई करके उसकी ये तसल्ली हो जाएगी कि हाँ भाई इस अंदर केस बन गया है, तो वो चाहे तो आपको एक नोटिस देगा 148 करने से पहले, अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड टू बी गिवन टू दिससी, और ये अपॉर्चुनिटी देने के लिए फिर उसको प्रिंसिपल कमिश्नर के पास अपने जाना पड़ेगा कि मैं इनको अपॉर्चुनिटी देना चाहता हूँ। अपॉर्चुनिटी देने के अंदर वो आपको टाइम देगा जवाब फाइल करने का, कि भाई इसके अंदर आप जवाब फाइल करो कि भाई आपके अंदर ये, मैं क्यों नहीं मानूं कि इनकम एस्केप कर गई, जैसे आपने प्रॉपर्टी खरीदी है, मैं मेरी वाली एग्जांपल ही ले लें कि भाई 3 लाख की इनकम है, 1 करोड़ की खरीदी है, तो आपसे कहेगा भाई बताओ ये क्या है, नहीं तो मैं क्यों नहीं मानूं कि इनकम है, तो आप कह सकते हो कि साहब मैंने 1 करोड़ में से मेरी पिछले साल की इनकम इतनी थी, मैंने बैंक का लोन इतना लिया, ये पैसे इससे लिए, वो आपको जवाब देगा, उस जवाब से सेटिस्फाई होगा तो इंक्वायरी बंद, नहीं सेटिस्फाई होगा तो वो एक ऑर्डर पास करेगा, और वो ऑर्डर पास करेगा भी फिर कमीशन के अप्रूवल लेगा, ऑर्डर पास करके वो लिखेगा कि भाई मैं आपकी बात से क्यों नहीं सहमत हूं। तो ये करने के बाद, और ये पीरियड 7 दिन का होगा, आपको 7 दिन का मिनिमम टाइम देगा, और 30 दिन के अंदर अंदर वो जवाब होगा, और ये ऑर्डर पास करना पड़ेगा उसे 30 दिन के, जिस महीने में आपका ये पीरियड नोटिस पीरियड का खत्म होता है, ये करना पड़ेगा। उसके बाद वो आपको 48 का नोटिस देगा कि आपकी इनकम एस्केप करने और रीअसेसमेंट करने के लिए, और ये नोटिस देने के लिए भी अप्रूवल करेगा। तो अगर मैं पुरानी बात और आज की बात को समझूं, पहले तो वो चुपके से रीजन लिख लेता था और आपके हाथ में 148 बनाकर असेसमेंट शुरू कर देता था, अब उसके लिए इतना आसान नहीं होगा, उसको 4 स्टेज क्रॉस करनी पड़ेंगी, इंक्वायरी अपने लेवल पे करे, फिर वो आपसे पूछ के वो उसको कंसिडर करे, उसके बाद एक रीजन ऑर्डर पास करेगा कमीशन अप्रूवल से, और उसके बाद ही वो कहेगा क्या इनकम एस्केप होगी। तो ये आपकी एक प्राइमा फेसे प्रिलिमिनरी असेसमेंट हो गई, तो आपका क्योंकि ये फेसलेस होगी, तो ये तो आप कर नहीं सकते कि इसको चुपके से निपटा दे यहाँ पे, तो ये तो वो नहीं कर सकते, होगा ये भी फेसलेस वाला ही चलेगा मिलने की बात, लेकिन आपको मौका मिलेगा कि हाँ भाई ये इंक्वायरी हो गई है, तो जो ये हजारों लाखों नोटिस बढ़ गए या रातों रात ऐसे नहीं बढ़ पाएंगे, इंक्वायरी के नोटिस से बढ़ सकते हैं लेकिन ये नहीं बढ़ पाएंगे। अब इसका पर्पज क्या, लेकिन इस इंक्वायरी के अंदर ये केसेस कवर नहीं होते सर्च वाले, जो मैंने कहा ना 132 का सर्च है, 132A का है, या जब आपके किसी सर्च में आपके कागज प्रॉपर्टी मिल गई तो वो उसके ऊपर ये प्रोसीजर अप्लाई नहीं करेगा, लेकिन सर्वे के केस में लगेगा, और हर साल इंडिपेंडेंट होगा,
अब सर्च की असेसमेंट के लिए भी ईच ईयर विल बी एन इंडिपेंडेंट ईयर, और जरूरी नहीं है असेसिंग ऑफिसर को सर्च वाले केसेस एक ही दिन में सारे खत्म कर, एक ही साल में सारे खत्म करने पड़ जाए। अभी 153B में है ना सर्च से पीरियड लिंक है, तो अब इसका कोई पीरियड सर्च से लिंक नहीं है, 3 साल की असेसमेंट खुल जाएंगी और खोलने का पीरियड भी टाइम, अगर जैसे ये जो सर्च हुई है 25 जुलाई वाली, इसकी 18-19 का पीरियड तो वो 31 मार्च 2022 से पहले खोल सकता है असेसमेंट ईयर 18-19 को, 19-20 को वो 23 तक खोलेगा, 20-21 को वो 24 को खोलेगा, और हर एक के असेसमेंट अलग अलग करेगा, हर साल कर सकता है। तो ये प्रोसेस पूरा लंबा घूम सकता है वर्किंग करने के लिए। अब रीजन टू बिलीव लिखने की जरूरत नहीं, लेकिन क्योंकि जब वो ये लिखेगा कि इनकम एस्केप असेसमेंट है और प्रायर अप्रूवल लेनी पड़ेगी, तो इसका मतलब फाइल पे नोटिंग तो करनी पड़ेगी, कुछ ना कुछ ये कागज आया मेरे हाथ में या ये इंफॉर्मेशन है जिसके बेस पे है, और जब लिखना पड़ेगा तो उसको जुडिशियली साबित भी करना पड़ेगा और उसे बियॉन्ड नहीं जा सकता। अब इस जो मैंने बात बताई थी, अब कितनी अप्रूवल चाहिएगी, पहले एक अप्रूवल चाहती थी, बिफोर कंडक्टिंग इंक्वायरी एओ को अप्रूवल चाहिए, आपको नोटिस देगा पेपर मांगने के उसकी इंक्वायरी चाहिए, ऑर्डर पास करने से पहले वो चाहिए, और 148 देने से पहले चाहिए, 4 बार उसको अप्रूवल चाहिएगी उसके लिखेंगे। और आज की डेट में सर्च की असेसमेंट में असेसमेंट ऑर्डर पास करने से पहले उसे ज्वाइंट कमिश्नर या सेटी अप्रूवल लेनी पड़ती है ऑर्डर 153AC का। अब आज की डेट में क्योंकि सर्च असेसमेंट भी इसमें होगी 148 में, तो उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। अब ये कहीं कहीं जगह लिखा है प्रिंसिपल कमिश्नर और कहीं जगह लिखा है स्पेसिफाइड अथॉरिटी, इसका डिफरेंस ये है कि 3 साल तक के केस तो प्रिंसिपल कमिश्नर के अप्रूवल से खुल जाएंगे, और 3 साल से 10 साल तक के केस खुल सकते हैं प्रिंसिपल चीफ कमिश्नर के अप्रूवल से। तो 3 साल से ज्यादा की अगर केस खोलना चाहेगा तो प्रिंसिपल चीफ कमिश्नर से अप्रूवल लानी पड़ेगी। आपके पास जितने नोटिस आए हैं वो सब प्रिंसिपल कमिश्नर के अप्रूवल से आए हुए हैं, ये ध्यान रख लेना कि उसके बारे में नहीं आए। अभी उसके बारे में परेशानी हो रहा है, जैन साहब ने ये तो बताया नहीं हमारे नोटिस का क्या होगा, अभी आ रहा हूँ उसी पॉइंट पे आऊंगा। नाउ टाइम पीरियड फॉर इश्यू ऑफ नोटिस, पहले मैंने बता दिया 3 साल और 10 साल विच इज रिप्रेजेंट, ये जो मैंने अंडरलाइन किया हुआ ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। AO has in possession books of account or document evidence which reveal that income chargeable to tax represented in the form of asset which has escaped assessment is likely or to exceed 50 lakh or more. An asset include immovable property, land building, bought shares and security, loans, advances, deposit में। तो 3 साल से ज्यादा हो गया और 50 लाख से कम चोरी है तो मजे ही मजे हैं। और each assessment year, तो अगर असेसी आज की डेट में 40 लाख रुपए साल की चोरी करता रहे हर साल और 3 साल का पीरियड सेफली निकाल ले, तो फिर उसका कुछ नहीं बिगड़ सकता। जैसे सर्च के अंदर 7 करोड़ का माल मिल जाए तो पुराने वाले तो सारे साल बाहर है, और पुराने वाले सालों में 10 सालों में भी उसी साल को छेड़ सकता है जिस साल को 50 लाख से ज्यादा। पहले तो ऑटोमेटिक खोल देते थे ना सर्च वाले, अब ऑटोमेटिक नहीं खोल पाएगा, ही हैज टू डेमोस्ट्रेट कि 50 लाख से ज्यादा, क्योंकि ईच ईयर है, रिकॉर्ड रीजन कि इस साल का ये कागज मिला जिससे मुझे लगता है। अब कहीं बीवी बच्चों का हिसाब मिल गया 25-50 लाख रुपए का, शादी का मिल गया तो सब छूट जाएगा, कुछ नहीं होगा। ये छोटा सा पीरियड है जब आपको टाइम पीरियड देगा वो 7 दिन या 30 दिन का, वो एक्सक्लूड करने की बात है। ये एक कंपेरेटिव चार्ट है कि भाई पहले कितने प्रोविजन थे जो मैंने बता दिया 6, 4 और 16 थे, जो अब घट के 3 और 10 हो गए हैं टोटल। और फॉरेन असेट्स के बारे में कोई एक्सटेंडेड पीरियड नहीं है, उसका कारण सिंपल है कि फॉरेन एसेट्स का केस आज की डेट में सीधा ब्लैक मनी एक्ट में कवर होता है, इनकम टैक्स में करने की जरूरत नहीं है। जब ये 16 साल का पीरियड 2012 में प्रणब मुखर्जी फाइनेंस मिनिस्टर थे तब इंट्रोड्यूस किया था, जब HSBC के बैंक अकाउंट का झगड़ा चल रहा था, आज की डेट में इनकम टैक्स में इसकी रेलिवेंस खत्म हो गई। एक क्लास जो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट है वो ये है, अगर आप ये पढ़ सकते हैं तो क्लास ये पढ़ रहे हैं, एक सनसेट क्लास लगाई है इसके अंदर नए में, और जिसके ऊपर आज की डेट में सारी महाभारत चल रही है। प्रोवाइडेड दैट नो नोटिस अंडर सेक्शन 148 शैल बी इश्यूड फॉर एनी असेसमेंट ईयर बिगिनिंग ऑन और बिफोर 1st day of April 2021 इफ सच नोटिस कुड नॉट हैव बीन इश्यूड एट दैट टाइम ऑन अकाउंट ऑफ बीइंग बियॉन्ड द टाइम लिमिट स्पेसिफाइड अंडर द प्रोविजन ऑफ क्लास
बी ऑफ सबसेक्शन वन ऑफ दिस सेक्शन एज दे स्टूड इमीडिएटली बिफोर द कमेंसमेंट ऑफ फाइनेंस एक्ट 2020. छह साल की क्लॉज है ये 41 में. ये बी में नीचे लिखा है फोर ईयर बट नॉट मोर देन सिक्स ईयर एंड इनकम एक्सीडिंग 1,00,000 रुपीज. ये आज की डेट में प्रोविजन है कि 6 साल तक का. तो इसका कहना ये है कि ये 10 साल की अमेंडमेंट होने के बावजूद भी 1/4/21 के बाद हम उस साल को खोलने नहीं खोलेंगे जो पुराने प्रोविजन में उस पीरियड में नहीं खुल सकता था. जैसे आज की डेट में अगर पुराना प्रोविजन लग रहा होता तो 1 जुलाई 2021 को 14-15 की असेसमेंट ईयर किसी तरह से भी नहीं खुल सकता. आई होप यू विल एग्री विद मी. 14-15 नहीं खुल सकती थी कि 14-15 में 6 साल हो जाते हैं 31 मार्च को, तो 1 अप्रैल के बाद वो नहीं खुल सकता. तो इसका मतलब है कि अगर पीरियड में आज की डेट में वो नहीं खुल सकता तो वो 10 साल नहीं जा सकता. ये प्रोविजन सर्च के ऊपर भी अप्लीकेबल होगा. तो जो मैं एग्जाम्पल आपको दे रहा था ये 25 जुलाई 2021 की सर्च की, इसमें 3 साल के केस तो ऑटोमेटिक खुलेंगे. 50 लाख से ज्यादा एसेट मिल गई तो 10 साल तक के केस खुल सकता है, लेकिन 10 साल के केस नहीं खोल पाएगा क्योंकि ये क्लॉज कहती है कि जो केस पुराने प्रोविजन में नहीं खुल सकता तो आज के प्रोविजन में नहीं खुल सकता. और पुराने प्रोविजन में 145B में 14-15 का केस 1 अप्रैल 2021 के बाद नहीं खुल सकता. तो 14-15 तक का केस बिल्कुल सेफ हो गया, वो ना सर्च में जा सकता ना वो जा सकता. एक इंटरप्रिटेशन तो ये सिंपल है. दूसरा, लेकिन अगर इसका एक लैंग्वेज की प्रॉब्लम देखें, इफ सच नोटिस कुड नॉट हैव बीन इश्यूड एट दैट टाइम, तो ये परिभाषा एट दैट टाइम की बड़ी भाषा है, मुश्किल है. एट दैट टाइम का मतलब 1/4/2021 होगा या जिस समय नोटिस दिया जा रहा होगा. इफ आई रीड इट आउट कि भाई जिस समय नोटिस देंगे उस समय अगर पुराने प्रोविजन में केस नहीं खुल सकता था तो अब नए में नहीं खोल सकते, तो मतलब ये हो गया कि ये 10 साल का पीरियड ऑटोमेटिकली 6 साल रिड्यूस हो जाएगा. ये ड्राफ्टिंग एरर लगती है. इसका पर्पस ये था, इफ दैट कुछ सच नोटिस कुड नॉट हैव बीन इश्यूड एज ऑन 1 अप्रैल 2021, प्रोबेबली दैट इज द आइडिया बेसिकली. तो अगर वो है तो 14-15 बिल्कुल ब्लॉक्ड हो गया सर्च के केस में भी, लेकिन एट दैट टाइम हो गया तो हर 1 साल बढ़ जाएगा और हर 1 साल के बाद केस नहीं खुल पाएगा. तो अगर ये दो भाषा आ गए, इंटरप्रिटेशन वन और इंटरप्रिटेशन टू, रीओपनिंग नॉट पॉसिबल ऑन और आफ्टर 30/81, ये मैंने लिखे 14-15, अगर वो दूसरी भाषा लगा दी जाए तो पहले वाली, तो इसमें लिखा है कि ऑन और पॉसिबल. ये मैंने दोनों ये वर्किंग कर दी हैं, लेकिन लगता है, मुझे लगता है कि इंटरप्रिटेशन जो है एट दैट टाइम 1/4/21 वाला ही होगा. फिर यह सरकार को इसको चेंज करके लाना पड़ेगा. अब एक और अच्छा इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट आएगा. अब 3 साल के केस सर्च में ऑटोमेटिक खुलेंगे. अब एक होगा क्या सर्च वाले का, आज की डेट में अगर मैं ये 25 जुलाई 2021 को सर्च को फिर बेस बना लूं, इसके यहां सपोज करो जो 20-21 की रिटर्न है और 19-20 की रिटर्न है वो और 18-19 की तीनों स्क्रूटनी में चल रही है. 18-19 अभी चल रही है स्क्रूटनी में, 30 सितंबर 2021 है स्क्रूटनी का पूरा करने का. 19-20 का 143(2) का नोटिस आया हुआ ऑलरेडी, और 20-21 का मान लो कि नोटिस आया हुआ है या जून को होती तो जो नोटिस नहीं आया था, उन रिटर्नों का क्या होगा? अपन ये सर्च वाली असेसमेंट करेंगे या उन रिटर्न को बंद करेंगे, अबेट करेंगे? इस कानून में कहीं जवाब नहीं है कि अबेट होगी नहीं होगी. और कानून इस बारे में बहुत क्लियर है कि एक टाइम में 2 असेसमेंट नहीं हो सकती. अगर उसको बंद नहीं करेंगे तो नई 148 नहीं हो सकता, और उसको चालू और 148 करते हैं तो पुराने असेसमेंट का क्या होगा? ये सरकार को अपना आप बड़ा भारी, इसके बारे में शायद किसी ने दिमाग नहीं लगाया कि क्या होगा, क्योंकि 3 साल की असेसमेंट तो वैसे ही लाइव रहती है सर्च के टाइम पे, तो 148 की तो जरूरत नहीं, वैसे ही पकड़ लो उसको. और एक बार सर्च होने के बाद वो असेसमेंट पूरी कर दी तो आपको 148 देने का राइट खत्म हो जाएगा, क्योंकि आपको सारा मटेरियल था उस समय. प्री एलिगेशन लगाना बहुत मुश्किल हो जाएगा कि इनकम एस्केप करके ये असेसमेंट हो गई. ये अपने आप में बहुत बड़े चैलेंजेस आएंगे कि व्हाट विल हैपन टू द 3 असेसमेंट जो कह रहे हैं ऑटोमेटिकली रीअसेसमेंट में चली जाएंगी. जब तक ये नहीं कहा जाएगा कि कहीं ना कहीं इफेक्ट में कि ये जो 3 पेंडिंग असेसमेंट अगर उसकी चल रही है वो तीनों अबेट कर जाएं. आई बिलीव दैट सम आंसर विल कम,
लेकिन इन ए वे सरकार ने ये एक्सेप्ट कर लिया है 3 साल करके कि काबुल चावला इज द राइट वे। अब असेसिंग ऑफिसर को उससे ज्यादा की केस खोलने के लिए रीजन रिकॉर्ड करने पड़ेंगे और उसे सस्टेन भी कराना पड़ेगा। अब आपका आ गया वैलिड पॉइंट, ये जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जिसके लिए मुझे लगता है सबसे ज्यादा पार्टिसिपेंट आए हैं इसके बारे में कि भाई कंट्रोवर्सी अराउंड नोटिस अंडर सेक्शन 148 और जो इश्यू हुए। अब सरकार ने 13-14 की असेसमेंट का पुराने कानून में 6 साल का पीरियड था, 31 मार्च 2020 तक के वो नोटिस इश्यू हो सकते थे, 14-15 के नोटिस 31 मार्च 2021 तक हो सकते थे, लेकिन क्योंकि पेंडेमिक आ गया 24 मार्च 2020 से वो लग गया था, लॉकडाउन हो गया था, तो सरकार ने टैक्सेशन लॉ ऑर्डिनेंस निकाला, फिर इसके बाद अमेंडमेंट एक्ट करी और सरकार ने कहा कि ये लिमिटेशन का पीरियड विल बी स्टैंड एक्सटेंडेड एज दस गवर्नमेंट नोटिफिकेशन में टाइम टू। पहला नोटिफिकेशन आया 30 जून 2020 तक का, जब दूसरा नोटिफिकेशन निकाला 31 मार्च 2021 तक का, फिर निकाला 30-4-21 तक का और फिर आप निकाल दिया 30 जून 2021 तक का। तो ये एक लिमिटेड एक्सटेंशन है 13-14 और 14-15। अगर ये फाइनेंस एक्ट 2021 की अमेंडमेंट नहीं आती तो ये सारे नोटिस अगर 30 जून 2021 से पहले इश्यू होते तो ये टैक्सेशन लॉ अमेंडमेंट एक्ट से सारे के सारे वैलिड हो जाते और ये जितने भाग दौड़ हो रही थी ये नहीं होती। अब सवाल आ गया कि सरकार ने नया कानून बना दिया और जिसमें मैंने अभी बताया कि उसका प्रोसीजर एंटायरली डिफरेंट हो गया और उस कानून में लिख दिया कि ये कानून 1 जार 2021 से लगेगा और उसका प्रोसीजर जो मैंने अभी बताया 3 चीज़ें बड़ी क्लियर करी उन्होंने कि इनकम एस्केपिंग असेसमेंट कहाँ से पता लगेगी, पता लगेगी तो एओ इंक्वायरी करेगा, आपको चिट्ठी देगा, ऑर्डर पास करेगा 148A का, आपको उसके बारे में प्रोसीजर फॉलो करेगा और 3 साल से ज़्यादा कर नहीं सकता और 10 साल से ज़्यादा नहीं कर सकता। ये सरकार ने नया कानून बना दिया। नाउ जो सबसे बड़ा चैलेंज आया सरकार का वो एक ये जो क्लॉज डाली उसने टैक्सेशन अमेंडमेंट बिल में ये जो एक्सप्लेनेशन डाली है जो नोटिफिकेशन में सरकार को पावर दी गई थी वो ये दी गई थी कि सरकार टाइम पीरियड एक्सटेंड कर दे जहाँ लिमिटेशन आ रही है, लेकिन जब सरकार ने एक नोटिफिकेशन निकाला फॉर द रिमूवल ऑफ डाउट इट इज हियर बाई क्लैरिफाइड दैट द फॉर द पर्पजेज ऑफ इश्यूएंस ऑफ नोटिस अंडर सेक्शन 148 एज पर टाइम लिमिट स्पेसिफाइड इन सेक्शन 149 और सेंक्शन अंडर सेक्शन 153 अंडर दिस क्लॉज द प्रोविजन ऑफ सेक्शन 148 और सेक्शन 149 एंड सेक्शन एज द केस में बी एज दे स्टूड एज ऑन 31 मार्च बिफोर द कमेंसमेंट 6 अप्रैल। ये कानून ने में जो नोटिफिकेशन जो निकाला एक्सटेंशन का उन्होंने कहा कि भाई हम ये कह रहे हैं कि फाइनेंस एक्ट 2021 से पहले के केस में ये 3 प्रोविजन पुराने वाले लगेंगे, नए नहीं लगेंगे। ये बाई नोटिफिकेशन कहा है, अगर ये क्लॉज वैलिड है तो ये सारे नोटिस वैलिड हो गए, लेकिन जो सरकार को उस नोटिफिकेशन में पावर मिली थी वो क्या मिली थी? सरकार को उस नोटिफिकेशन में पावर सिर्फ इतनी मिली थी कि वो पीरियड एक्सटेंड कर दे जहां जहां लिमिटेशन एक्सपायर हो रही है। दैट वाज द ओनली पावर गिवन Wherever the limitation is expiring during the period starting from 1st March 20 to 31st March 21, then that period or later on 30th June 21, that period can be extended by the government. That was the power. Limitation जहां खत्म हो रही थी, सरकार को कहीं भी ये power नहीं थी कि वो अपना बाकी interpretation explanation बदल दे। तो ये जो एक्सप्लेनेशन जो मैं बता रहा हूं नीचे वाली, ये जो एक्सप्लेनेशन है, सारी लड़ाई इसके ऊपर हो रही है कि इस एक्सप्लेनेशन के अंडर आप अपनी जुरिडिक्शन को
बढ़ा रहे हैं और आपको पावर नहीं है। जो आपको सरकार, जो कानून ने पावर नहीं दी, वो आप पावर एक्सरसाइज कैसे कर सकते हैं? ये मैं हमेशा कहता हूं, जब एग्जीक्यूटिव होती है कभी कभी बंद कमरे में बैठ के सोचती है कि मेरी पावर बियॉन्ड है, और जुडिशियल एप्लीकेशन ऑफ माइंड नहीं होता है, जो आज की डेट में भी हम देख रहे हैं बहुत सारे, जैसे वर्चुअल असेसमेंट, ये जो फेसलेस में असेसमेंट में आते हैं कि आपने कर दिया, मैंने तो कर दिया, तो आपकी मर्जी, उठा लो नहीं उठा लो। तो दिस इज गोइंग बियॉन्ड द पावर। कहीं एक्ट में पावर नहीं थी। और इसका मैं एग्जांपल एक सिंपल और देता हूं, जो मेरे दोस्त यहाँ खड़े हुए हैं सुनने के लिए। आज मैं सोच रहा था कि भी आज की डेट में अगर मैं आप मेरे से पूछेंगे भाई ये हुआ क्या है, तो मेरी एक क्रूड एग्जांपल सी है। एक मैं मकान में रह रहा हूँ और मकान में रहते रहते पता लगा कि भाई कोई क्राइसिस आ गया। मैंने लैंडलॉर्ड से कहा कि यार मुझे पीरियड को एक्सटेंड करने का। लैंडलॉर्ड ने मुझे पावर दे दी कि भाई आप एक काम करो, आपके टाइम पीरियड 31 मार्च 2021 को रहने का खत्म हो रहा है, आप इस घर को 30 जून 2021 तक रख सकते हो। मैंने दे दिया, तो लैंडलॉर्ड का तो एक नोटिफिकेशन हो गया। मीनवाइल में उस लैंडलॉर्ड ने वो मकान गिरा के जो सीढ़ियां आगे से जाती थी पीछे लिफ्ट लगा दी, और वो मकान कहीं और चला गया, दूसरे हो गया। वो कहता है जो मैंने, अब मैं कह रहा हूं कि जो मैंने पावर दी थी 3 महीने एक्सटेंड करने की, रहने की, अब मैं उस नए मकान में घुस के पीछे से ऊपर से जाकर लिफ्ट में जा सकता हूं। हम कह रहे हैं वो मकान तो खत्म हो गया जो आपको किराए पे दिया था, अब तो नया मकान है, उस नए मकान के किराया भी लगाएगा, नए रूल हैं, उसकी सीढ़ियां जैसे पहले तो रीजन टू बिलीव थी, अब तो रीजन टू बिलीव नहीं है, अब तो आपको एक इंक्वायरी करनी है, तो अब तो लिफ्ट लगी है, पहले तो सीढ़ियां थी उससे चढ़ के जाते थे, अब तो लिफ्ट है आपके पास जाने के लिए, और लिफ्ट के अंदर बाहर एक सिक्योरिटी गार्ड लगा हुआ है, वो अंदर घुसेंगे तो वो चेक करेगा, पहले ऊपर उतरेंगे तो वो चेक करेगा, जिस कमरे की चाबी आपकी है वो चेक करेगा, बाहर निकलेंगे तो फिर चेक करेगा, पहले वाले में तो कुछ था ही नहीं ऐसा। बोले नहीं नहीं, अब हमारे पास पावर है, मैंने जब आपको 3 महीने का पीरियड एक्सटेंड किया था उसमें सब पावर आ गई थी। ये सवाल उठा हुआ है आज की डेट में, जितने भी नोटिस निकाले गए, नोटिफिकेशन निकाले गए 31 मार्च 2021 के बाद के, वो सब नोटिस आज की डेट में 148 के एट प्रेजेंट ऑन दैट डेट आर नॉट सस्टेनेबल। बहुत सारे कारण है उसके, एक नहीं है, कई कारण है, कौन सा कानून लगेगा, कौन सा नोटिफिकेशन लगेगा, प्रोसीजर फॉलो किया या नहीं किया। तो दिस इज द आंसर विच पीपल आर आस्किंग मी। अब सवाल बहुत सारे लोगों के इसके बारे में होंगे, मैं 2-4 सवाल आपको पहले क्लैरिफाई कर दूं, बाकी क्वेश्चन आंसर सेशन में मैं ले लूंगा उसके बारे में। देखिए 13, 14 और 14, 15 उसका पीरियड 31 मार्च 2021 था और सरकार ने उसे 30 जून 2021 तक बढ़ा लिया था। किसी वजह से सरकार ने आज की डेट में उस पीरियड को निकालने में भी कामयाब हो गई, तो वो पुराने वाले पीरियड तो क्रैश होंगे और नया वाला पीरियड अब मिलेगा नहीं। बहुत सारे लोग मेरे से पूछते हैं कि सरकार ने अगर अमेंडमेंट करके पीरियड एक्सटेंड कर दिया और वर्किंग कर दी तो क्या होगा इसके बारे में। इसका आंसर बहुत सिंपल है, और मैं जब ये आई थी ना 16 साल वाली अमेंडमेंट जो मैंने अभी बताई आपको, ये ऊपर वाली 2012 में, ये देखा 16 साल की अमेंडमेंट आई थी 2012 में, तब ये सवाल उठा था कि क्या सरकार 2012 की अमेंडमेंट से 96-97 का केस खोल सकती है। आंसर वाज नो, बिकॉज अमेंडमेंट से पहले सरकार के पास सिर्फ 6 साल का कानून था, तो 6 साल से पहले वाला केस सरकार नहीं खोल सकती। सरकार कह रही है मैंने तो 16 साल की अमेंडमेंट कर दी है, तो उसका कोर्ट का आंसर वही था, अमेंडमेंट करके यू कैन पुट ए लाइफ इन दैट केस विच वॉज ओपन फॉर रीओपनिंग ऑन दैट डे,
but the case which has closed down before that, you cannot give reopen that. 2005-06 का केस 2012-13 में नहीं खुल सकता था, तो आप 16 साल का पीरियड एक्सटेंड करके 5-6 वाला का केस नहीं खोल सकते, लेकिन 6-7 वाला केस 2012 में खुल सकता था, उस केस को आप अगले 16 साल तक खोल सकते हैं 2023 तक, क्योंकि उस डेट को वो लाइव था। और समझने के लिए मैं क्रूड एग्जाम्पल लोगों को देता हूँ, एक पेशेंट कितना ही बीमार हो और उसे डॉक्टर पे दिखाने के लिए ले जाओ, डॉक्टर दवाई दे के उसकी लाइफ कितनी भी बढ़ा सकता है, 5 साल 10 साल, लेकिन एक डेड पेशेंट को डॉक्टर के पास ले जाओ तो डॉक्टर उसकी लाइफ नहीं बढ़ा सकता किसी भी हालत में। सेम केस है, आप अमेंडमेंट करके जो केस डेड हो गया उस डेट को, जिस डेट को अमेंडमेंट की, आप उसकी लाइफ नहीं बढ़ा सकेंगे, लेकिन जो केस उस डेट को खुला हुआ था जिस दिन अमेंडमेंट करी, उस केस को आप बढ़ा सकते हैं। आज की डेट में, अगर मैं आज की डेट का 27 जुलाई 2021 का कानून मान के चलूं, आज के सरकार के हिसाब से 3 साल से ज्यादा का केस डेड है और 10 साल से ज्यादा का केस डेड है, 2014-15 तक का केस पूरा डेड है, क्योंकि वो आपने प्रोविजो लगा के बिल्कुल बंद कर दिया। लिमिटेशन से मेरे पास एक वेस्टेड राइट आ जाता है, आप आगे की अमेंडमेंट करके उस वेस्टेड राइट को मेरे से नहीं छीन सकते। आप अमेंडमेंट करके उस राइट को तो अलाइव कर लेंगे जो आज की डेट में अलाइव है, उसका पीरियड बढ़ा लेंगे, लेकिन अमेंडमेंट करके उससे लाइफ को बियॉन्ड उसके जो डेड केस है, जो आज की डेट में लिमिटेशन में फंस गया है, आप उस केस को नहीं निकाल पाए। दिस इज ए सेटल्ड लॉ के वर्किंग बारे में। और सरकार इसी वजह से एक वोडाफोन की अमेंडमेंट का वो रेटिफिकेशन का जो इशू है, वो भी शायद सरकार के दिमाग में घूम रहा है कि क्या कर रहा है, और वो भी एक सरकार के लिए आज की डेट में मेरे हिसाब से अपने आप में एक अच्छी खासी मुसीबत बना हुआ है। सर, इसमें क्वेश्चन उठा के 13-14 के केस में क्या 10 साल एप्लीकेबल होंगे कि नहीं होंगे? सर, मैं अभी अभी आ रहा हूँ, एक मिनट आपके सारे, एक मिनट में इसको निपटा दूं सारे काम। ठीक है, ठीक है, ठीक है, थैंक्स। और इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए आज की डेट में दिल्ली हाईकोर्ट में, बॉम्बे हाईकोर्ट में और हाईकोर्ट में रिट आई हुई है, और ये रिटों में यहाँ फैसला हुआ कि भाई ये प्रोविजन ठीक नहीं लगता, तो ये सारे प्रोसीडिंग स्टेड है आज की डेट में, और इसके वजह से रुके हुए हैं। और उसके 3-4 मेन रीजन बने हुए हैं, 3-4 मेन प्लेटफॉर्म बने हुए हैं। लिमिटेशन का इशू आया हुआ है, अगर 31 मार्च 2021 से पहले कोई नोटिस इशू किया हुआ है या उस दिन किया हुआ है, तो वो तो खैर विद इन टाइम हो जाएगा, क्योंकि 31 मार्च 2021 को नया कानून नहीं था, पुराना कानून ही था, और 31 मार्च को दिया गया। बहुत सारे नोटिस मैंने देखे हैं जो 31 मार्च 2021 को कहा तो इशू तो किए हैं, लेकिन उनकी ईमेल 1 अप्रैल को सुबह आई है, या उनका डिन नंबर क्रिएट नहीं किया गया है। अगर ऐसा है, क्योंकि 148 के नोटिस इशू होना जरूरी है, सर्विस जरूरी नहीं है, और इशू का मतलब ये नहीं है कि एओ अपने इशू करके अपने पास रख ले, इशू का मतलब है एओ साइन करके अपने यहाँ से निकाल दे, और निकालने का मतलब है ईमेल भेज दे, अगर ईमेल है, स्पीड पोस्ट है तो स्पीड पोस्ट से चला जाए। मैंने बहुत सारे नोटिस ऐसे देखे जो एओ को 30 जून में बन गए, लेकिन 2 जुलाई को वो भेज रहा है, क्योंकि वो 30 जून को भेज नहीं सकता पा रहा था, तो वो सारे टाइम बार हो गए। इसी तरह से 31 मार्च के जो नोटिस 31 मार्च को इशू हैं, वहाँ पे बाय एंड लार्ज वो वैलिड हैं, अगर उसकी ईमेल 12 बजे के बाद गई है तो वो इनवैलिड हो जाए। 1 अप्रैल से लेके और जो उसके बाद के नोटिस हैं, वो सारे के सारे असेसमेंट ये 17-18 तक के आज की डेट में बार्ड बाई लिमिटेशन है। दूसरा 148A का प्रोसीजर फॉलो नहीं किया गया है, इसलिए वो वैसे भी बाहर है उसके पीरियड के बाहर में, तो वो सारे केसेस और उसका अप्रूवल के बारे में भी उसका इशू आएगा, क्योंकि आज की डेट में बहुत सारे केसेस में ज्वाइंट कमिश्नर से या प्रिंसिपल कमिश्नर से अप्रूवल ली है। नए कानून में 3 साल और 10 साल का कानून जो मैंने बताया था, अभी दिखाया था स्लाइड पे, कि किसकी अप्रूवल लेनी जरूरी है, ये 3 साल से ऊपर, 3 साल के अंदर सीआईटी से, प्रिंसिपल सीआईटी डीआईटी से, और प्रिंसिपल सीसीआईटी से, किसी केस में भी प्रिंसिपल सीसीआईटी की अप्रूवल नहीं है, सबके पास प्रिंसिपल सीआईटी के, तो उस ग्राउंड के ऊपर भी सारे नोटिस इनवैलिड है। तो ये आज की डेट में एक मेन मुद्दा चला हुआ है कि भाई इसकी वर्किंग क्या करनी है, और मोस्ट प्रोबेबली ये होप है कि ये सारे नोटिस कहीं ना कहीं क्वैश होंगे। ये न्यू जो स्कीम ऑफ रीअसेसमेंट की सर्च की होगी, ये उसके अंदर है कि भाई आज की डेट में अबेटमेंट नहीं होगी, जो मैंने बताया काबुल चावला उन्होंने वर्चुअली मान ही लिया, क्योंकि अब रीजन रिकॉर्ड करने पड़ेंगे लगभग, और पेनल्टी का क्या होगा सरकार ने सोचा नहीं। 271AA में बिल्कुल एंटायरली डिफरेंट प्रोसीजर है, रीअसेसमेंट में डिफरेंट प्रोसीजर है, उसका किसी ने नहीं सोचा। 143(2) का नोटिस इशू करना मैंडेटरी हो जाएगा, क्योंकि 153A में एक वो दिल्ली अशोक चड्ढा का केस आ गया था, जिसमें कहा था कि
143(2) का नोटिस मैंडेटरी नहीं है, अब 143(2) का नोटिस मैंडेटरी है और इट हैज टू बी इशूड विद इन थ्री मंथ फ्रॉम द एंड ऑफ द ईयर। और जिनको 31 मार्च को नोटिस आया 148 का, उन्होंने 148 की डेट 31 मार्च को ही फाइल कर दी और गलती से 30 जून तक सरकार ने 143(2) को नोटिस नहीं दिया तो वो अदरवाइज इनवैलिड हो गया। अब ये ज्वेलरी हर साल लोकर में 30 लाख रुपए की मिलेगी तो छूट जाएगी, 3 साल से ज्यादा पुरानी होगी, ये भी एक अनदर प्लान वो आएगा, इशू आएगा और सेटिस्फेक्शन रिकॉर्ड करनी पड़ेगी क्योंकि रीजन कहीं ना कहीं उसे देखने पड़ेंगे। पहले मैंने कहा अबेटमेंट का कोई इशू नजर नहीं आ रहा कि कैसे सरकार हैंडल करेगी 148 का, कोई आज की डेट में सरकार के पास इसका जवाब नहीं है। दो पैरेलल असेसमेंट कर नहीं सकते, ये मैंने कुछ केसला भी यहाँ आइडेंटिफाई किए हैं इसके बारे में। काबुल चावला वर्चुअली मान लिया जो मैंने कहा था। अब एक और नया सवाल आएगा, क्या मैं 148 में नया क्लेम मांग सकता हूँ, क्योंकि आज की डेट में जो मेरी पेंडिंग असेसमेंट है अगर उसमें मेरे से कोई गलती है तो मैं कर सकता हूँ, रिवाइज तो नहीं कर सकता रिटर्न, क्योंकि रिटर्न रिवाइज करने का पीरियड तो बहुत शॉर्ट हो गया है, लेकिन मैं अपील में नए क्लेम मांग सकता था। अगर मेरी रेगुलर असेसमेंट को आपने अबेट कर दिया और 148 में करने की कोशिश की तो एक नया सवाल आएगा कि 148 में क्या आप नया क्लेम मांग सकते हो, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की एक बहुत पुरानी जजमेंट है 189 जो मैंने लिखा सन इंजीनियरिंग वाली, इसमें कहा गया है कि आप 148 के अंदर नया क्लेम नहीं मांग सकते। अब इस चेंजेस में ये बड़ा भारी एक चैलेंज अपने आप में आएगा, एक पलटी का भी इशू एक अपने आप में बहुत भारी आएगा। ये सेकेंडली जिस बात पे आपको नोटिस दिया गया इनकम एस्केप करने का, असेसिंग ऑफिसर का राइट होगा कि वो बाकी इनकम को भी असेस कर ले, ये भी एक बड़ा झगड़ा रहा पहले, अब उन्होंने एक्सप्लेनेशन डाल के बहुत क्लैरिटी कर दी है कि फिर उसके लिए दोबारा से 148 का प्रोसीजर अडॉप्ट करने की उसको जरूरत नहीं है। तो नाउ दिस फेसलेस में मैं नहीं बोलना चाह रहा, ये सारा जो है ये इशू है उसके बारे में, क्या कहते हैं 148 के बारे में और 148A के बारे में। आज की डेट में जैसे मैंने कहा कि अब बहुत सारे सवाल आज की डेट में ये आए हुए हैं कि भाई असेसी को क्या करना चाहिए, जिनके यहाँ 148 नोटिस इतने सारे आ गए हैं क्या आ गए हैं, तो मैंने मेरे हिसाब से 3 कैटेगरी इन केसेस की बनती है बाय एंड लार्ज, दे आर 3 कैटेगरी विच नीड टू बी वर्कड आउट। पहली कैटेगरी तो वो है जो 31 मार्च 2021 से पहले के नोटिस इश्यू हो गए, उस केस में मेरा ऐसा मानना है कि आप रिटर्न फाइल करो, एक अंडर प्रोटेस्ट और एक जो लेटर मैंने ड्राफ्ट लेटर सर्कुलेट किया था वो लेटर फाइल करके एओ से रीजन मांग लो, रीजन आने के बाद देन यू रेज ऑल ऑब्जेक्शन ऑन दैट पॉइंट जो भी पायलट बनती है उसके बारे में कि भाई क्योंकि वो पुराना प्रोसीजर ही अडॉप्ट हो रहा है इसके बारे में, इसके करने के बारे में, क्योंकि मेरा ऐसा मानना है कि एक बार नया प्रोसीजर आ गया तो पुराने प्रोसीजर का क्या होगा वो भी अपने आप में एक चैलेंज है रीअसेसमेंट। लेकिन आप रीजन मांग लो, रीजन में कहीं ना कहीं गलती है, किसकी अप्रूवल है क्या है, दैट इज द इशू जो 31 मार्च 2021 से पहले के नोटिस आ गए। जो नोटिस 31 मार्च 2021 से बाद के आएंगे, 31 मार्च 2021 के बाद के नोटिस आए हैं उसमें भी 2 कैटेगरी बनती है, 30 जून 2021 से और 30 जून 2021 के बाद के, ये सारे केस फिट हैं रिट के लिए आज की डेट में, क्योंकि इनके ऊपर 3 वायलेशन अपरेंटली नजर आ रही है, लिमिटेशन लग रही है इनके ऊपर, 148 का प्रोसीजर अडॉप्ट नहीं किया गया, अप्रूवल नहीं ली गई और सरकार का जो मेन फोकस है एक्सप्लेनेशन पे वो बियॉन्ड जुडिशियल पावर है, बियॉन्ड इनके पावर के है, तो वो चारों केसेस में सरकार आज की डेट में बहुत वीक विकेट पे लग रही है, कोई सरकार के पास ऐसा आर्गूमेंट नजर नहीं आ रहा जो सरकार इसको आज की डेट में डिफेंड कर ले। तो इन केसेस में मेरा ऐसा मानना है कि ये रिट लगा ली जाए तो एक से लग के आ जाएगा। अब आपका सवाल आएगा कि भाई रिट लगा के होगा क्या, क्या होगा, देखिए दो चीजें बड़ी रिट के अंदर बहुत क्लैरिटी है, रिट में अगर नोटिस क्वैश होता है तो देन यू आर थ्रू, और असेसिंग ऑफिसर को ज्यादा अगर वो पीरियड दोबारा से मिलेगा 3 साल या 10 साल वाला तो ये मान के चलिए कि 13-14 में तो सरकार 6 साल के पीरियड से वैसे बाहर हो जाएगी, 14-15 के बाद भी जो 3 साल केस है 15-16, 16-17, 17-18 उसमें भी नए प्रोसीजर के अंदर 50 लाख से ज्यादा की इनकम का एलिगेशन लाना पड़ेगा और 50 लाख से ज्यादा की इनकम के एलिगेशन में भी उसे ये दिखाना पड़ेगा कि ये एलिगेशन में
कहीं ना कहीं लैंड बिल्डिंग लोन एडवांस शेयर सिक्योरिटी नजर आ रही है, ये बैंक बैलेंस नजर आ रहा है, जो अपने आप में असेसिंग ऑफिसर के लिए मुश्किल होगा। उसके लिए भी फिर उसको वो 148A का प्रोसीजर अडॉप्ट करना पड़ेगा दोबारा से। तो देर इज ए पॉसिबिलिटी कि दैट डिपार्टमेंट इन आउट ऑफ दिस केसेस जो सारे क्वैश हो जाएंगे, अगर वो दोबारा भी खोलना चाहेगा 15, 16, 16, 17, 17, 18 के 10 साल की क्लॉज लगाने के लिए, इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि वो 50 लाख वाली क्लॉज तंग करेगी, और सेकेंडली 50 लाख से ज़्यादा की असेट्स रिप्रेजेंट हो रही है वो भी क्लॉज अपने आप में बहुत ज़्यादा तंग करेगी। इवन अदरवाइज अगर आपने ये स्टेप नहीं उठाया तो असेसिंग ऑफिसर तो आपके असेसमेंट करके वो तो सुनने वाला नहीं 148 में किसी हालत में, उसके तो एक ही भाषा समझ में आती है कि आप जवाब दे दो फाइल पर लगा दो और ये अपना असेसमेंट ऑर्डर जो मैंने रीजन लिखे हैं वो एडिशन दे दो। तो आपकी डिमांड, आपका इंटरेस्ट, आपका पेनल्टी का मीटर ऑन और सीआईटी पे घूमते रहेंगे, बैलेंस पेमेंट जमा कराओ और फिर ट्रिब्यूनल और वो लगेगा प्रोसीजर आएगा। सो वन वे दैट वन शुड गो फॉर ए रिट, फाइल इट सब्जेक्ट टू मैन। कुछ छोटे केसेज है जहाँ बहुत छोटा केसेज या छोटा अमाउंट है, एसएससी कह रहा है कि टैक्स की डिमांड में कुछ नहीं है, वैसे लड़ लेंगे, ही कैन अफोर्ड टू अवॉइड इट, बट अदर केसेज इट विल बी एडवाइजेबल टू फाइल ए रिट एंड टू गेट दिस स्टेट इमीडिएटली एंड देन गेट इट क्वेश्चन ऑन दैट बेसिस। एंड देन देयर इज ए रीजनेबल पॉसिबिलिटी कि जो बाकी केस अगर दोबारा भी खुलते हैं और सरकार कोई भी किसी तरह कानून लाती है तो उसके अंदर भी सक्सेस रेट काफ़ी हाई रहेगा एज कम्पेयर टू अदरवाइज सक्सेस रेट। अगर 100% सक्सेस नहीं मिलेगी सभी केसेज में तो मेरा मानना है 60-70% केसेज में सक्सेस कहीं ना कहीं नजर आ जाएगी। बहुत सारे केस 50 लाख से नीचे निकल जाएंगे, जो ऊपर होंगे उसमें असेट्स नहीं होंगी और जिसमें असेट्स होंगे तो उसमें एओ फेल हो जाएगा किसी नहीं वजह से। दैट्स माई सबमिशन ऑन दैट पार्ट। नाउ आई थिंक वी कैन टेक मैनी क्वेश्चन और डिस्कशन लग सकते हैं सतीश जी, और आप देख लें कौन कौन क्या क्या इश्यूज है, क्या क्वेश्चन है, उसको लिया जा सकता है। सर इसमें केवल 4 क्वेश्चन आए हुए हैं चाहिए, बट जो नोटिस डिपार्टमेंट ने 31 मार्च तक सर्व कर दिए हैं उनके बारे में सर थोड़ा सा क्लेरिफिकेशन। नहीं देखिए, मैंने कहा है कि 31 मार्च तक के नोटिस तो पुरानी स्कीम में इश्यू हो सकते थे, और ये मान के हम चल रहे हैं कि 31 मार्च 2021 तक जो नोटिस किए हैं तो आईटीओ ने जो प्रोसेस है वो पूरा किया होगा पुरानी स्कीम का। भाई 148 नोटिस इश्यू करने का प्रोसेस तो पूरा कर ही लिया होगा ना, उसने रीजन भी रिकॉर्ड करे होंगे। तो उन केसेज में हमारा कहना है कि आप रिटर्न फाइल करके और जो मैंने लेटर दिया है अंडर प्रोटेस्ट का वो लेटर फाइल कर दें, रीजन मांग लें, उसके बाद ऑब्जेक्शन फाइल कर दें और ऑब्जेक्शन वो रिजेक्ट करें तब रिट में जाएंगे उसके। देखो दो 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 टाइम पे रिट लग सकती है ना, एक तो इमीडिएटली रिट लगाऊंगा अभी और एक लगाएंगे रिट उसके बाद में। तो 31 मार्च से 21 से पहले वालों की जो रिट है वो बाद में लगेगी, 31 मार्च के बाद वाले पहले जो नोटिस है उनकी रिट अभी लग जाएगी, क्योंकि 31 मार्च 21 से बाद वाले नोटिस के ऊपर जो एलिगेशन है वो डिफरेंट है। 3 एलिगेशन है कि ये बार बाय लिमिटेशन आप नोटिस इशू नहीं कर सकते थे, दूसरा एलिगेशन है आपने 148A का प्रोसीजर फॉलो नहीं किया, तीसरा एलिगेशन है आपने वो अप्रूवल नहीं ली प्रिंसिपल सीआईटी या सीआईटी की जो अप्रूवल चाहिए थी इसके बारे में आपने वो 148A की इंक्वायरी नहीं करी। तो वो तीनों केसेज में फेल हो जाएगा, और आप जो कह रहे हैं टैक्सेशन यूनिट की एक्सप्लेनेशन है वो लगती नहीं है मेरे ऊपर, क्योंकि आपको टाइम पीरियड बढ़ाने का टाइम था, बाकी कोई टाइम नहीं था उसके ऊपर। और उसके बारे में भी एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है, जो नोटिफिकेशन में जो ऑर्डिनेंस में टैक्सेशन एक्ट में पावर थी, टाइम ऑफ द ओनली ऑफ दैट ईयर कैन बी एक्सटेंडेड, जिसका टाइम 31 मार्च को खत्म हो रहा था, 15-16 असेसमेंट ईयर का तो टाइम खत्म नहीं हो रहा था उस डेट को, उसका तो 22 था टाइम नोटिस इश्यू करने का, तो 16-17 का टाइम था 23 तक, तो उसके तो उसका तो पीरियड आप एक्सटेंड कर ही नहीं सकते थे 15-16 और 16-17 का। तो आज की डेट में आपने जो कहा कि 30 जून 21 है वो तो हो ही नहीं सकता, तो 13-14, 14-15 तो इसलिए फंस गए कि आपने नए एक्ट में भी प्रोविजो डाल दिया कि हम नहीं खोलेंगे इनको, और 15-16 और 16-17 और 17-18 का तो टाइम पीरियड पुराने एक्ट में भी नहीं था टाइम पॉइंट उस डेट को, तो वो वहां फंस गए। तो दोनों तरफ से डिपार्टमेंट स्क्यूज हो गया है। अभी एक सवाल जो शायद आपके मन में घूम रहा होगा कि सरकार अमेंडमेंट कर दे,
कमिटमेंट कर दिए जो इकोनॉमिक टाइम में खबर आई थी। ऑर्डिनेंस ला सकती है। एक मुझे इसके बारे में, आपने मेरे लेक्चर तो बहुत सुने पढ़-पढ़ के वालों ने, और मैं एक बड़ी एग्जांपल सी देता हूँ, वो यूनान की, ग्रीक की एग्जांपल सुना होगा आपने। देखो टैक्स पेयर और टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन के बीच लड़ाई चलती रहेगी और चलती रहनी भी चाहिए। टैक्स एडमिनिस्ट्रेटर चाह रहा है कि जो ये मकान बंगला ले रहा है खोसलू ये सारा मेरा है, और टैक्स पेयर ये चाहता है कि ये सरकार को चवन नहीं देकर बाहर कर दो बाकी सारा मेरा है। ये लड़ाई बहुत पुरानी चलती है। तो अब एक टाइम में, जैसे आज की डेट में कहते हैं भाई चार्टर्ड अकाउंटेंट बहुत होशियार हैं और टैक्स प्लानिंग में सारी मदद करते हैं, वर्किंग कर देते हैं, सेट प्लानिंग करके लेजिटिमेट मीन से, उसी तरह से हमने ग्रीक के बारे में सुना, यूनान के बारे में। तो यूनान में जब बहुत सारे साइंटिस्ट तरक्की कर रही थी, आर्कमिडीज भी वही आया था जो देखा ना, पानी गिरने वाला जो प्रिंसिपल था, यूरेका वर्ड आपने सुना होगा ना, ये जो यूरेका जो घर में हम लगाते हैं जो पानी वाला फिल्टर, ये ग्रीक वर्ड है, इसका मतलब है मिल गया। आर्कमिडीज साइंटिस्ट था, तो उसने पानी जब डाला था गिलास से नीचे, गिला था ग्रेविटी के बारे में, तो वो चिल्लाता गया था बाथरूम से बाहर कि यूरेका मिल गया, कि उसका साइंस का प्रिंसिपल उसे मिल गया कि पानी क्यों गिरता है ऊपर से नीचे। तो साइंस बहुत तरक्की कर रही थी, तो साइंस की तरक्की में लोग भगवान को भूल गए। ऐसे ही आज की डेट में टैक्स प्लानिंग में सारे प्रोफेशन लग गए, तो बोले टैक्स कलेक्टर कौन होता है, सब भूल जाए उसके। तो जब वो भगवान को भूल गए, तो इंद्र गए भगवान के पास कि साहब देखो आज की डेट में मंदिरों में भगवान आपकी कोई पूजा नहीं करता, अब तो लोग साइंटिस्ट के गुण गाते हैं सारे, अब कोरोना वैक्सीन में भगवान को याद करते हैं, लेकिन अगर कोरोना जो वैक्सीन निकाल दी किसी ने तो कहेंगे वो साइंटिस्ट की पूजा करेंगे। तो भगवान को गुस्सा आया, बोला अगर ऐसा सोचते हैं साइंटिस्ट, तो बोला उनको कह दो मैं सारे यूनान को बर्बाद कर दूंगा, ग्रीक को। तो वो इंद्र जो है वो साइंटिस्ट के पास आ गए, देखो तुम जास्ती मत करो और ऐसा लोगों को मत भगाओ, भगवान को भूल जाओ, वो आपको सबको बर्बाद कर देगा। तो साइंटिस्टों ने कहा आप अपने भगवान को कहो जो मर्जी कर ले, हम यही करते रहेंगे। इंद्र गए भगवान के पास कि साहब वो तो नहीं मानते, तो बोला उनको कह दो मैं इतना बारिश बरसाऊंगा, पानी बरसाऊंगा यूनान के ऊपर, सारा यूनान बह जाएगा, मान जाओ। साइंटिस्ट नहीं माने, तो बोले तू भगवान को बता कब करेगा पानी बरसाएगा, हम भी देख लेते हैं उसको। अब वो ग्रीक ने भी उन वाले में ठीक थे, बोले 15 अगस्त रख लेते हैं डेट, अच्छी सी दिन है इंडिपेंडेंस डे की। तो 15 अगस्त फिक्स हो गई कि 15 अगस्त को 2 बजे बाद इतनी भगवान बारिश करेगा, सारा यूनान बह जाएगा। अब साइंटिस्ट भी बाहर मारत ही थे, 12 अगस्त को लेबोरेटरी में गए, जैसे इंडिपेंडेंस डे से पहले तैयारी नहीं थी, सिक्योरिटी की तैयारी होती है, ड्रिल होती है कि भाई बंद कर दो ये कर दो, लेबोरेटरी में फ्यूम बनाए और लगाए और सारे ग्रीक के ऊपर फ्यूम के शीशे के बादल लगा दिए, फ्यूम उड़ा के। 15 अगस्त को 2 बजे बारिश होनी शुरू हुई, बारिश होती रही, सारा पानी समुद्र में, यूनान का ग्रीक का कुछ नहीं बिगड़ा। अब वो इंद्र गए भगवान के पास, आप तो हार गए थी साइंटिस्टों से, आपने तो बारिश कर ली कुछ नहीं हुआ। बोला क्या हो रहा है, ऐसे होता है? बोला अच्छा ओले डाल दो। जब ओले पड़े तो शीशे की चादरें टूट गई और यूनान में पानी पानी हो गया। अब इंद्र आए साइंटिस्ट के पास, साइंटिस्ट बोले तुम तो हार गए, भगवान ने तो तुम्हें कर दिया काम। बोला नहीं, तुम्हारा खुदा बेईमान, भगवान बेईमान। बोले कैसे? बोला उसने कहा था बारिश हो जाएगी इतनी, मैं सारा खुद पानी बहा दूंगा यूनान को, अगर हमसे ये कहते वो ओले बरसाएगा तो हम जो फ्यूम बनाते वो ग्लास के नहीं बनाते, वो स्टील के बनाते और सारा पानी फिर समुद्र में डाल देते। यही लड़ाई टैक्स पेयर और टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन के बीच में, उन्होंने 148 पहले बनाया, आपने रीजन टू बिलीव में खूब ढूंढा, मैंने वो पढ़ के सुनाया आपको सिनॉप्सिस में कि भाई इट गिव लिटिगेशन बढ़ गई है इसको कम करने के लिए, अब हमें इंफॉर्मेशन आ रही है हम 3 साल में कर देंगे काम को, नया कानून लाए सोचने के लिए कि भाई ये काबुल चावला फेल हो जाएगा, 153A में ब्लॉक असेसमेंट में तंग करते हैं ये फेल हो जाएगा,
अब हम इंक्वायरी करके इसको बांध देंगे, अब हमने फिर तलवार चला दी कुछ ना कुछ। साहब आपने ये कर तो दिया, ये प्रोसीजर तो फॉलो नहीं किया, अब ये फिर पटाखी लग गई, कोर्ट भी तैयार हो गई, पटकी लग गई, अब ये बारिश के हो गई, बारिश में तो काबू आए नहीं है, अब ये ओले डालने की कोशिश करेंगे, जो कह रहे हैं ऑर्डिनेंस आएगा या जो भी आएगा, ओले आएगा, जो भी आएगा, अब वो टैक्स पेयर जो है फिर वो अपने हिसाब से वर्किंग करेगा कोई ना कोई। तो ये सोचना कि भाई दोनों की डिक डोंग बैटल है कि कहीं खत्म हो जाएगी, वो नामुमकिन है। डार्विन का पुराना प्रिंसिपल है सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, और उसी से ग्रोथ होती है कि जो आदमी अगर बिजनेस में दूसरे बिजनेसमैन से अच्छा नहीं करेगा तो वो बिजनेस में खत्म हो जाएगा। आज की डेट में भारती का कनेक्शन लो या वोडाफोन का लो या जियो का लो, तो कंपटीशन तो है ही आपस में, और जो ज्यादा बिजनेस में एक्यूमेनशिप दिखाएगा, एडवेंचरिज्म दिखाएगा, मेहनत करेगा, वो निकल जाएगा। जब वो आगे निकलेगा, वो दूसरा वाला और मेहनत करेगा, वो उससे आगे निकलेगा, फिर वो उससे ज्यादा मेहनत करेगा। तो ये मेहनत, तो ये तो लड़ाई सरकार की, टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन की, टैक्स कलेक्टर की, पेयर की। इट हैज ए नेचुरल आई थिंक फिनोमेना, नथिंग टू वरी अबाउट इट, दिस बैटल एंड दिस आई विल से टाई विच इज गुड फॉर द कंट्री, ग्रोथ फॉर द इकोनॉमी, आई विल नॉट से इट इज बैड फॉर द इकोनॉमी, बिकॉज दैट इज वे द इकोनॉमिक डेवलप, दैट इज वे द ग्रोथ कम्स अप। सो दिस इज ए डिंग डोंग बैटल विच कंटिन्यूज ऑलवेज, मे बी इन द लार्जर शार्पेस्ट माइंड वर्क टूगेदर and they try to find out various possible way, and just to, I will not say to avoid the taxes, just to plan the taxes the manner it is there, and everybody has a right to defend the case in the manner best possible. Even a person who has committed something or done something, he under the law, he has a right to get it protected and to fight out the case and to defend himself. So that is the what the case is. All those cases which have been reopened, they have a legitimate right to defend their right and defend the case by the legitimate means, and what tax consultant are doing, they are doing their duty by defending the case in the legal and the possible way, and the court is also giving a judicious decision on that basis and appreciating the point which is being raised. So it is a, I will say, ki development of the law and development of the working, it will continue. Had no amendment come in February 21, probably this dispute would not have come. We saw in the month of January, February, March, lot of writs coming on Vivad Se Vishwas. Now there is a spate of the writs in 148 proceeding, and something more comes up, I believe then again a new Pandora box, a new litigation chapter may be opened up on that issue. So this has to continue, nothing to worry, but you have to defend today. What is the position today? If one does not defend today, then one can land into difficulty today itself. So it is that battle one which one has to do it, because the demand and the pressure all will be there. And nobody knows what will come tomorrow. So, कोई आप बिना लड़े बाजी हारना कोई अच्छी बात नहीं कहलाई जाती। So one has to fight it out and one has to work it out for that. That's the idea. Now question please, अगर कोई है। सर मेरा question ये है कि रिट जो file करते हैं वो starting में करनी चाहिए या disposal of जो objection है उसके बाद करनी चाहिए? क्या क्या? Disposal of जो रिट जो हम file करते हैं High Court में वो स्टार्टिंग में ही करनी चाहिए या डिस्पोजल ऑफ जो ऑब्जेक्शन हमने फाइल किए हैं उसके बाद करना चाहिए? दोनों चीजें हैं। देखिए ये बड़ा एक बैलेंस डिसीजन लेना होता है, बड़ी कॉन्शियस कॉल है। जो मैंने अभी कहा 31 मार्च 21 से पहले वाले नोटिस में तो आप अभी कर नहीं सकते जी सर, क्योंकि आपके पास ज्यूरिडिक्शन का इशू नहीं मिलेगा अभी तो। जी जी, तो उसके लिए तो यही है कि आप रीजन लेके और रीजन के बाद ही ऑब्जेक्शन लगाने के बाद ही रिट में जाए। दूसरे केसेस में 1 अप्रैल 2021 के बाद के केसेस में रिट अभी लगानी इसलिए जरूरी है क्योंकि आपके पास ज्यूरिडिक्शन का इशू, लिमिटेशन का इशू इमीडिएटली आया हुआ है जी, कि कानून के अंदर वो लिमिटेशन में फंसा हुआ ट्रैप है। इससे रीजन आने के बाद कोर्ट कई बार विशिएट हो जाती है, रीजन खतरनाक होते हैं। ओके, कई बार रीजन में ऐसा एलिगेशन लगा होता है, क्योंकि रिट एक ऐसी ज्यूरिडिक्शन है जो डिस्क्रिशनरी है कोर्ट के पास। ओके, कोर्ट अगर आपके कंडक्ट को देखते हुए आपको रिट से उड़ा सकती है कि मैं आपके केस में एक्सरसाइज नहीं करेंगे पावर को। आज भी कोर्ट में, दिल्ली हाई कोर्ट में एक मैटर लगा हुआ था जो बाहर की कोर्ट का मैटर दिल्ली में आया हुआ था, और उसमें इशू ये आया हुआ था कि क्योंकि आज की डेट में फेसलेस असेसमेंट का सेंटर दिल्ली में है, तो ये कह के कि असेसमेंट सेंटर दिल्ली में है तो इसकी रिट दिल्ली हाई कोर्ट में आएगी। हाई कोर्ट ने कहा कि नहीं, ये मेरी डिस्क्रिशन है, अगर हम ऐसा अलाउ कर देंगे तो ऑल इंडिया की रेट दिल्ली में आ जाएगी, हम आपको एंटरटेन नहीं कर। सो दिस इज फोरम शॉपिंग कहते हैं या फोरम ऑप्शन कहते हैं। तो
उसके बेसिस पे कोर्ट इंक्लाइंड नहीं थी और ये कहा था विड्रा कर लो नहीं तो औरों को भी नुकसान हो जाएगा। तो ये कॉन्शियस कॉल है, इसीलिए मैंने कहा था जो छोटे केसेज हैं वो तो फिर भी अगर लगता है कि कॉस्ट इफेक्टिव नहीं है तो दे कैन वेट फॉर द रीजन एंड देन फाइल ऑब्जेक्शन एंड देन दे आर आफ्टर वर्क इट आउट। बट आइडियली तो ये है कि जिनके नोटिस 31 मार्च के बाद आए हैं वो एक बार तो इसको रिट लगा के किसी तरह से इसको रुके, ताकि रीजन आने के बाद कई बार कोर्ट विशिएट होने का खतरा लगता है अगर अमाउंट बढ़ा है या एलिगेशन सीरियस नजर आएगा तो। जी जी अच्छा सर, दूसरा क्वेश्चन मेरा ये है, क्या हम कलेक्टिव रिट लगा सकते हैं जिससे कॉस्ट इफेक्टिवनेस आ जाए थोड़ी सी? नहीं, कलेक्टिव रिट इंडिविजुअल लगेगी, क्यों हर एक के फैक्ट्स एग्जामिन करने होंगे। ओके सर, ये जरूरी नहीं है कि हर एक के केस में वही पुड़िया लग जाए। डॉक्टर वाली बात है कि सेरिडोन मिलती है और वो पैरासिटामोल मिलती है, ये मिलती है, लेकिन डॉक्टर ही बताएगा दो गाली सुबह खानी है शाम को खानी है, तो डॉक्टर को तो फीस देनी पड़ेगी। जी जी ठीक है सर। जो सर जो 31 मार्च से पहले की जो नोटिस है या जो जिनकी असेसमेंट है पेंडिंग है, तो उसमें बहुत सारे केसों में ऐसा जी रीजन तो कभी करे नहीं, और उसमें जैसे 119 में इन्होंने एक्सटेंशन की है, तो एक 119 में मतलब मैंने किसी इसमें वेबिनार में सुना था कि 119 में एक प्रोविजन है कि जो फॉर द बेनिफिट ऑफ द एसएससी केवल एक्सटेंशन कर सकती है गवर्नमेंट डेट। नहीं 119 में एक्सटेंशन नहीं की है। मैं आपको बता दूं, सरकार ने मार्च 2020 में टैक्सेशन लॉ ऑर्डिनेंस निकाला था, फिर सरकार ने सितंबर में पार्लियामेंट में टैक्सेशन अमेंडमेंट एक्ट पास किया, और उस एक्ट में सरकार ने सेक्शन 3 में पावर ली टू एक्सटेंड द टाइम पीरियड ऑफ एनी लिमिटेशन विच इज एक्सपायरिंग बिटवीन द पीरियड 1 मार्च 2020 to 31 मार्च 2021। तो उसकी सबकी एक्सटेंशन ली हुई है। अगर मैंने स्लाइड में भी वो दिखाया था जो प्रोविजन आपको आ रहा है टैक्सेशन अमेंडमेंट का, वो वहाँ उन्होंने पावर ली हुई है सेक्शन 3। सर गवर्नमेंट के पास सरकार के पास सर ऑर्डिनेंस या अमेंडमेंट करने के लिए कितने समय तक का टाइम है, कुछ कोई फ्रेमवर्क? अभी मैंने सतीश जी एग्जांपल दी भगवान की ग्रीक वाले। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल भाई, देखो जो सरकार है वो सरकार होती है। अभी भी जो इन्होंने जिसके दम पे ये लड़ाई लड़ रहे हैं वो तो पावर नहीं है ना इनके पास कि हमने तो टाइम पीरियड 30 जून का बढ़ा रखा है। मैंने दिखाई थी ना वो एक्सप्लेनेशन, उसका मैं कहता हूँ कि भाई मैंने एक आदमी को पावर ऑफ अटॉर्नी दी कि तू भी दिल्ली में जो लोनी में जमीन है 80 गज की उसके ऊपर किराए पर दे दियो या खेती कर ले। ये कहते हैं बराबर वाली जमीन का भी मेरा हो गया। तो उस एक्ट के अंदर पावर दी गई कि जिसकी लिमिटेशन 31 मार्च 2021 तक एक्सपायर हो रही है उसकी एक्सटेंड कर दो। तो लिमिटेशन क्या थी कि भाई 149 में जो नोटिस पीरियड इशू नहीं होगा 3 महीने तक बढ़ा सकते हो। अब ये तो नहीं कह सकते 148 का प्रोसीजर भी मैं तो अपना पुराना लगाऊंगा, 147 वाला भी नहीं लगाऊंगा। ये कहां से ले आएंगे पावर जब एक्ट ही खत्म हो गया, पुरानी बिल्डिंग ढह गई या नई बिल्डिंग आ गई, अब वो प्रोसीजर कहां से लगा लेंगे? लेकिन सर उसने कर लिया वहां पे, अब हम कह रहे हैं वो गलत हो गया। इसी तरह से आपने मेरे से सवाल पूछा कि भाई ऑर्डिनेंस एक्ट निकालने की पावर कहां तक है इसके बारे में। देखो जब पार्लियामेंट सेशन में होती है उस समय तो ऑर्डिनेंस आ नहीं सकता, तो आज की डेट तो पार्लियामेंट सेशन में चल रही है, इस समय तो ऑर्डिनेंस सरकार ला नहीं सकती। जब ये पार्लियामेंट खत्म हो जाएगी अगले 15 दिन में उसके बाद आएगी, या इस सेशन में पार्लियामेंट में एक्ट पास कर देंगे। अमेंडमेंट एक्ट लिया है इसके बारे में, अमेंडमेंट एक्ट लाने में भी सरकार को इतना आसान नहीं हर्डल पास करना। जो मैंने एग्जाम्पल देखी, डॉक्टर के पास जब पेशेंट आए उस दिन वो पेशेंट अलाइव होना चाहिए, तो जिस दिन सरकार अमेंडमेंट करेगी जिस डेट से इफेक्टिव करेगी उस डेट को उस साल की उस समय तक लिमिटेशन के अंदर आना चाहिए। आज की डेट में नया कानून आने के बाद 17-18 असेसमेंट ईयर लिमिटेशन से बाहर है, लिमिटेशन में निकल गया, लिमिटेशन में नहीं आता है और लिमिटेशन में फंस गया वो। तो अगर सरकार अक्टूबर 2021 में अमेंडमेंट करती है तो 17-18 को कवर करने के लिए सरकार को बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। सिंपल अमेंडमेंट से काम नहीं निकाल सकती। तो ये बड़ी क्योंकि ज्यूरिसप्रूडेंस है ना कि हमें देखो मैं बताऊं जुडिशरी में और जो लीगल लॉ में एक हम कहते हैं राइट विच हैज वेस्टेड, एक प्रोसीजर लॉ लगता है, हमें तो लगता है कि ये प्रोसीजर लॉ है, कोर्ट कहती है प्रोसीजर नहीं है। अगर आपको किसी दो पार्टी लड़ रही हैं और एक पार्टी को राइट दिया कि 30 दिन में अपील फाइल करनी है और वो नहीं करती है तो दूसरी पार्टी का तो राइट एब्सोल्यूट हो गया, आपका डिले आपका डिले कंडोन हो गया, तो उस पार्टी का राइट छीन लिया गया है।
सर आपके हिसाब से तो ऑर्डिनेंस लेने के दे भी देती है तो सिर्फ एक्ट में पार्लियामेंट में तो पास कराना ही कराना पड़ेगा तो फिर सरकार वहीं पे ही फंसने लगेगी कि ऑर्डिनेंस लाने के बाद भी वो पास करा पाती है कि नहीं। नहीं पास तो करना, देखो आज की डेट में ये मान के चलना इस सरकार में कोई ऑर्डिनेंस रुक जाएगा वो तो नामुमकिन। सरकार अभी तो सेशन पार्लियामेंट का काफी लिंबो में है, पता नहीं क्या होगा, लेकिन सरकार इस सेशन में तो मेरे ख्याल एक्ट नहीं डालेगी, लाएगी तो बाद में ऑर्डिनेंस ही लाएगी अगर कुछ करेगी तो। लेकिन मुझे नहीं लगता कि ऑर्डिनेंस लाना इतना आसान होता है, देर आर चैलेंजेस टू इट एंड देन दे हैव टू एग्री कि हाँ ये गलती हुई है इसको ठीक करना है, कहीं ना कहीं से करना पड़ेगा। और उस एक्ट को लाके भी सरकार उस एक्ट को कितना सस्टेन करा पाएगी, भाई आज की डेट में आपने वोडाफोन का केस तो सुन रखा है ना, अब उसमें वो वैलिडेशन एक्ट लगाया था, एक दूसरा प्रोसीजर होता है लगाने का, प्रोसीजर करने के बारे में, तो इतना चैलेंज तो आएगा बट इट विल बी अ डिंग डोंग बैटल। बट मेरा कहना ये है कि उसके चक्कर में वाई वन शुड लूज द केस टुडे, भाई बाई फाइलिंग ए रिट एंड गेटिंग द मैटर स्टेड एंड गेटिंग ए जजमेंट इन फेवर यू आर नॉट गोइंग टू बी हार्म except the cost. That is the only challenge I believe the SSC may be having in mind. अब सर आपके केस इन सब केसों में 100% agree sir, 100% agree. The one must take the देखो आज की डेट में ये बताओ 148 में by and large लोग रिट में जाते हैं, पहले जाते थे रिट में जब रीजन लेने के बाद ऑब्जेक्शन रिजेक्ट होने के बाद जाते थे रिट में, और उस केस में सक्सेस का चांसेस 50% से कम था क्योंकि आपको ये दिखाना पड़ता है कि रीजन लाइव नहीं है या एप्लीकेशन ऑफ माइंड नहीं है या ये गलती है ही नहीं ऐसी। तो आज की डेट में आपको दो या फिर असेसमेंट करा के अपील में जाते थे, आज आपके पास तीन रास्ते हैं कि 1 अप्रैल 21 के बाद का नोटिस है तो आज पहले ही रेट लगा कर ब्लॉक कर लो उसको, वहां अगर निकल फंस गए या नहीं निकले तो दूसरी रेट बाद में रीजन के बाद में आपका राइट बना रहेगा रिट जाने का, ये तो नहीं कि राइट का रिट चला जाएगा वहां पे क्योंकि इश्यू डिफरेंट हो जाएगा बिल्कुल वो तो। और फिर तीसरा अपील है ही आपका राइट। फिर सर जब 1 अप्रैल 21 के बाद में जितने सारे रिट लगेंगे वो सभी मेजर एक ही उस पर लगेंगे कि 1 अप्रैल 21 के बाद नोटिस आया है, तो सर सबकी क्यों नहीं कंबाइंड एक रिट लग गया है कि 1 अप्रैल 21 के बाद जितने भी केस आए हैं तो मतलब इंडिविजुअली इसे बेटर ये ना एक रिट से कि गवर्नमेंट फैसला स्टे करेगी तो सबके लिए मिल जाएगा उस बेसिस पर, तो फिर 1 अप्रैल 21 के बाद जितने भी आए सबको स्टे मिल जाए, नहीं वो ऐसा पॉसिबल नहीं है। देन यू हैव टू फाइल ए पब्लिक इंटरेस्ट लिट रिट टू गेट द स्टे ऑन द एक्सप्लेनेशन विच गवर्नमेंट हैज नोटिफाइड, वो शायद कोर्ट नहीं माने। सतीश जी बहुत सारे क्वेश्चन आए हुए क्वेश्चन आंसर में, वो भी ले लो आप एक बार। मैं सतीश जी मैं चाह रहा था कि बाकी सब लोग बोल पाएंगे नहीं पाएंगे, नहीं बोल पाएंगे सर, केवल क्वेश्चन आंसर में क्वेश्चन दे सकते हैं बस। नहीं वैसे बोल सकते हैं वो, नहीं बोल सकते सर, नहीं सर वो जूम पे एक्चुअली जूम पे वो है, वो तो यूट्यूब पर है ना, जूम पे वो इनवाइट ही नहीं है वैसे। अच्छा जूम पे इनवाइट ही नहीं है क्या, बोल सकते हैं उनको राइट देना पड़ता है सर, राइट दे दो ना, अच्छा सुन ले सभी को सुन लेंगे ना, मजा नहीं आएगा बिना राइट दे दो, भैया राइट दे दो सबको। होस्ट कौन है सर, ये वेबिनार है और वेबिनार जो है वो इस फैसिलिटी को नहीं देता, नहीं नहीं रेस्ट्रिक्शन इसमें रेस्ट्रिक्शन रहती है, नहीं आ जाती है सभी चीज आ जाती है, क्या होता है मैं देख रहा हूँ अभी सर, हाँ देखो जरा एक बार है तो दो सबको राइट्स तो एक बार जरा ये आ तो रहा है, ये आप अलाउ कर रहे हैं म्यूट में, ये आ तो रहा है, आप खोल दोगे तो आ जाएंगे, वही कर रहा हूं जितने लोग आ सकते हैं उन्हें तो सबको करो ना अलाउ कर रहा हूं। ये पंकज शर्मा जी ने हाथ खड़ा किया हुआ है, जोगिंदर चौधरी जी ने किया हुआ है, संजय रोहतगी से रसोगी जी ने किया, गौरव गुप्ता से पूछते हैं ना, जब तक औरों के नहीं सुनेंगे तो समझ कहां से आएगी, अपने को भी नहीं पता लगेगा कानून कहां तंग कर रहा है। जी सर, जी सर
शूज वाले जूते वाले की दुकान पे जाते हैं, जब चल के नहीं देखते जूते पहन के कि कहां छुप रहा है, फिर वो बताता नहीं बाबूजी ये नहीं ऐसा नहीं, अच्छा एक साइज और बड़ा लाते हूं आपके लिए। जी सर मैं देख रहा हूं सर अभी, बहुत सारे लोगों ने हाथ खड़े किए हमें, इनको पंकज शर्मा जी को अलाउ करो ना बोलने के लिए। अटेंडी जी सर जब तक जो क्वेश्चन आए उनके ही मैं क्वेश्चन पढ़ देता हूं, जब तक क्वेश्चन ले ले मैं देख रहा हूं जरा। सर ये लिखा हुआ है आफ्टर ए फ्यू रिट वेयर स्टे हैज बीन ग्रांटेड ए फ्यू टू बी फाइल रेंज एंड एज पर अपडेट गवर्नमेंट इज गोइंग टू अमेंड द लॉ टू मेक द लॉ टू बल्क सच 148 नोटिसेस आफ्टर 31 मार्च 2022 वैलिड, व्हाट आर योर व्यूज सर? मैंने बता तो दिया इसका आंसर, तो मैंने दे दिया बिल्कुल दे दिया सर। निखिल तो अपने अपने होस्ट बन के छोड़ के चला गया अपने चाय पीने के लिए। और सर दूसरा यह है नोटिस हैज बीन रिसीव्ड बाय मेल ऑन 14th जुलाई फॉर असेसमेंट ईयर 2014-15 द सेम हैज बीन पोस्टेड ऑन पोर्टल In my account on the same date. Please advise what to reply. यार इनको तो मिठाई बांटनी चाहिए 14 जुलाई वाले को, तो 14-15 के केस में तो पंकज जी जरा अपने तो ये कि नाम तो बता दो किसने पूछा है 14 जुलाई का, मिठाई तो ले लें। ये सर एके मोहता जी ने। यस सर। पंकज शर्मा जी को अलाउ कर दिया, पंकज शर्मा जी अपना अनम्यूट करके क्वेश्चन करें प्लीज। यस सर। सर विद ड्यू रिस्पेक्ट सबको खोल दो ना, सबको अनम्यूट कर दो। ठीक है सर कर दो। सर आपने ऑलरेडी सजेस्ट किया है, मेरे केस में असेसमेंट ईयर 13-14 का नोटिस 30 जून को इशू हुआ है पर ईमेल के थ्रू 16 जुलाई को आया है। तो आप ये कैसे कह रहे हो कि 30 जून को इशू हुआ है? क्योंकि जो नोटिस मैं देख रहा हूँ वहाँ नोटिस में डेट उन्होंने इशू की 30 जून पे लिखी हुई है और डिन नंबर भी। नहीं, डिन नंबर 30 जून का है। हाँ जी 30 जून डेट डाली है और उसी का डिन नंबर भी डेट डाली है। इशू कैसे आप देखो, देयर इज अ डिफरेंस, डेटेड 30 जून इशूड कैसे होगा आ जाएगा? एक तो उसमें देखो नोटिस के नीचे सिग्नेचर होंगे डिजिटल। जी सर वो उस पे डेट टाइम होता है। ओके दैट आई मिस, वो मैं चेक कर लूंगा सर। पोर्टल पे आपके कब आया? पोर्टल में वो भी पोर्टल की सर प्रॉब्लम, पोर्टल तो चल ही नहीं रहा था, 30 जून को आ नहीं सकता था। हाँ जी। और आपके पास ईमेल है 14 जुलाई की? हाँ जी 16 जुलाई की ईमेल आई है। वो उठा के रख लो सवाल के। सी। और दूसरा एक सेकंड क्वेश्चन है, जब मैं उसके ऑब्जेक्शन फाइल करने चाहता हूँ, हालांकि आज आपने सजेस्ट किया रीट पटिशन, में रीट पटिशन पे जाऊंगा, जब मैं उसका उसको चैलेंज करता हूँ तो वहां पे वो मैंडेटरी ऑप्शन देता है कि पहले आप XML अपलोड करो, उसके आगे कुछ करना ही नहीं देता। रिटर्न फाइल करनी पड़ती है ना पहले ऑब्जेक्शन से पहले। जी रिटर्न तो फाइल कर देना ही चाहिए ना, रिटर्न फाइल करने में नुकसान नहीं है ना, 234A का इंटरेस्ट खत्म हो जाता है ना रिटर्न फाइल करते हैं। ठीक है राइट सर। सो आपने एज यू हैव सजेस्टेड सर आई शुड गो फॉर रिट पिटीशन इन दिस केस। 14 जुलाई वाले सर बढ़िया काम ही नहीं है, आप तो बिल्कुल सेफ हैंड में, प्रोवाइडेड योर क्लाइंट हैज गुड मनी। यस सर थैंक यू सो मच सर। सर अगला क्वेश्चन है आदित्य बंसल जी का, इन न्यू 148A इट इज नोवेयर रिटन that material already available in record at the time of assessment under section 143(3) will not open as 148A. Is new 148A is extension of 143A? नहीं, इनको ले लो ना लाइन पे, अगर ये बोल के खुद बोले तो अच्छा रहेगा इनका क्वेश्चन। आदित्य बंसल जी का है, देखना वेद जी। हाँ वही देख रहा हूँ। आदित्य बंसल जी आप जरा माइक ऑन करें अपना और हाथ खड़ा कर दें, इसमें नीचे है ना, सभी को नहीं कर सकते अनम्यूट सर? वो नहीं हो रहा, सभी को नहीं हो रहा सर। आदित्य बंसल जी को हो नहीं रहा सर। चलो तो हो गया था। देखिए क्या है आपका क्वेश्चन जो मैं समझाऊं आदित्य जी, वो ये है कि आप चाह रहे हैं कि अगर मैंने वो सवाल पहले ही पूछा हुआ है और एग्जामिन हुआ है तो क्या 148A में होगा। यू आर एब्सोल्युटली राइट कि अगर वो सवाल पूछा हुआ है एग्जामिन हुआ है तो 148 उसकी रीओपनिंग नहीं हो सकती। एओ जब आपसे बुलाएगा पूछेगा, आप बताएंगे कि भाई ये सवाल तो आपने पूछ रखा था, इनकम स्किप करने का तो इशू नहीं है, और आप अगर दोबारा इसको बुला रहे हैं तो आप चेंज ऑफ ओपिनियन है, तो वो जजमेंट तो सारी अप्लीकेबल हो जाएंगी कि 148 में आप चेंज ऑफ ओपिनियन तो कर नहीं सकते, एक बार ओपिनियन फॉर्म हो गया तो वो जो जजमेंट है इनकम स्किपिंग असेसमेंट की वो सारी वैलिड रहेंगी, उसमें वो कहीं ओवरूल नहीं होती है। ओनली थिंग इज कि पहले वो ब्लाइंडली रीजन लिखता था बिना आपके बुलाए,
अब आपको बुला के पूछ के अपनी तरफ से वो केस बनाएगा, पूछेगा, समझेगा, फिर एक ऑर्डर पास करेगा। सर अखिलेश गर्जी का है कि इफ 148 नोटिस इश्यू बिफोर 1 अप्रैल 2021 बट नो रिप्लाई हैज बीन येट गिवन, कैन वी रिप्लाई नाउ और देयर इज एनी कंसीक्वेंसेस? नहीं, मेरा कहना यह है कि देखिए जैसे ही 148 का नोटिस आया रिटर्न तो इमीडिएटली फाइल करो अंडर प्रोटेस्ट, क्योंकि अब हमें एक बात को बहुत समझना चाहिए कि 148 का अगर रिटर्न लेट होती है तो 234A का इंटरेस्ट चालू हो जाता है, कल को छोटी मोटी जो भी एडिशन हो जाएगी जो ड्यू डेट के बाद 234A का इंटरेस्ट एडिशन लगेगा बीसी के अलावा, बी के अलावा। तो मेरा कहना है कि जैसे मैं हरेक को एडवाइस करता हूँ कि जिस दिन 148 का नोटिस आया शाम को इमीडिएटली रिटर्न अंडर प्रोटेस्ट फाइल कर दे और ये को बता दे कि मैंने तेरी ये रिटर्न फाइल कर दी अंडर प्रोटेस्ट और ये मेरे ऑब्जेक्शन है जो भी अंडर बार्ड बाय लिमिटेशन जो मैंने लेटर दिया हुआ, फिर रिट लगा दे उसके बाद या वो लगा दे जो भी कर ले। सर साइड भी तो चली जाएगी उसके लिए, पोर्टल ही नहीं चल रहा तो कहाँ से फाइल है? भाई वो तो देखो एक अलग बात है, सरकार का देखो हक है, राजा और प्रजा में हमेशा डिफरेंस होता है। नहीं तो फिर मतलब क्या पेनल्टी हम पे अट्रैक्ट होगी 234A की अगर वो फाइल नहीं हुई है तो? नहीं भाई, भाई बाद में कौन याद करता, आज भी मैं देखता हूँ पेंडेमिक के बारे में लोग जज पूछने लगे, जैन साहब पेंडेमिक तो दिल्ली में 7 अप्रैल के बाद आया, आप तो पहले की कंसेशन क्लेम कर रहे हो, अब वो सारे सब क्योंकि हमदर्दी ओवर ए पीरियड डायल्यूट हो जाती है, कोशिश करके रिटर्न डल जाए तो अच्छा है, नहीं तो ईमेल डालो कि भाई आपके रिटर्न एविडेंस क्रिएट करो कि भाई मैं करना चाह रहा हूँ अपलोड नहीं हो रही है, ए को सीआईटी को चिट्ठी भेजो और वो क्या काम है ग्राम कौन सा ग्राम है उस पर ग्रीवेंस डालो। और एक वो आजकल ट्विटर पर भी बहुत सारे लोग पकड़ लेते हैं, किसी को भी साथ में लगा दो ट्विटर पर हैंडल पे। सर जोगिंदर चौधरी जी का है, इज देयर टाइम लिमिट टू फाइल? जोगिंदर चौधरी जी ने हाथ खड़ा किया, उनको अनम्यूट कर दो। सर वो हो नहीं पा रहा, मैं कर रहा हूँ सर यहाँ से। अभी तो कर दिया ना पंकज शर्मा जी को आपने अनम्यूट किया, हो गया उनका नहीं हो रहा। पंकज जी का तो उनको कहो ना अनम्यूट करेंगे, वो नहीं अभी अलाउ नहीं कर पा रहा सर यहाँ से। अरे वो निखिल लाइन पर है, निखिल मेरा अभी फोन करा था, निखिल करा मैं लाइन पर हूँ, निखिल लाइन पर है तो इस पे करो क्यों नहीं हो? निखिल है, निखिल है कहाँ पर? सर इसके निखिल तुम्हारे हाथ में कितने 148 के नोटिस हैं? निखिल अलाउ करो नहीं बताएगा सर भाई, आप एक तो एक एक डिबेट तो करा दो भाई मैं चैट पे या क्वेश्चन आंसर में भाई, हाईएस्ट वाला बता दो, दे उसका भी आज ओलंपिक अवार्ड दे देते हैं। आज एक के बाद 246 नोटिस हैं। उसे तो उसका ग्रुप के अंदर, ग्रुप के अंदर सीए के पास नहीं। अब सर मैं कहता रहूं कि एक मिलने वाले के पास 52 या 53 नोटिस थे सुबह हम डालते हैं, मैंने कहा तेरा तो बढ़िया प्रोफेशनल, बोले नहीं सर सब काफी क्लाइंटों से तो पर्सनली ऐसे रिलेशन है हमदर्दी है कि वो भी चीज अच्छी नहीं लगती। हम सबको छुड़ा देंगे चिंता मत करो, पैरासिटामोल की गोली सबको दे देते हैं। हाँ भाई निखिल तो क्या कर रहा था? निखिल सबको अनम्यूट करो यार, निखिल सबको अनम्यूट करो। प्रकाश जी का हो गया है, प्रकाश जी जरा अपना वो अनम्यूट करके अपना क्वेश्चन पूछ लें। प्रकाश जी अनम्यूट करें सर, कर लिया प्रकाश जी अनम्यूट कर लिया। हाँ जी प्रकाश जी, जोगिंदर जी को दे दो अगला। हाँ सर, वेदर नोटिस टू ए कंपनी विच इज अंडर मॉरेटोरियम ऑफ एनसीएलटी कैन बी इश्यूड सर? नोटिस तो शायद इश्यू हो जाएगा लेकिन प्रोसीडिंग आगे चालू नहीं रहेगी। हेलो, प्रोसीडिंग चालू नहीं रहेगी, प्रोसीडिंग रहेगी तो वेदर दे शुड ड्रॉप और वेदर व्हाट शुड? हां जी, वेदर का यू टू ड्रॉप द प्रोसीडिंग और what? नहीं ड्रॉप नहीं करेगा बिल्कुल, तो अबेंस में रखेगा। परमिशन ऑफ एनसीएलटी इज रिक्वायर्ड ना सर? आई डू एग्री बट नोटिस एक बार एओ ने दे दिया है लेकिन वो आप लेटर फाइल करेंगे तो वो अबेंस में कर देगा इसको। But sir, in the case of the deceased person or in the case of the company which have already merged to the other company, whether वो तो case खत्म है बिल्कुल, उस case में तो कुछ कर नहीं सकता है वो। नहीं मैं तो return file करनी पड़ेगी या return नहीं file करनी पड़ेगी उसमें, उस case में? देखिए law इसके बारे में मैं आपको बता दूं, देखो इसमें SSC benefit लेता है department की ignorance का, जो जिस date को notice issue किया उस date को वो SSC alive होना चाहिए, चाहे वो इंडिविजुअल हो चाहे वो कंपनी हो।
अगर वो कंपनी जिसके नाम में वो नोटिस किया वो ऑलरेडी मर्ज हो चुकी है, वो तो कंपनी एग्जिस्टेंस में है ही नहीं, तो ऐसे केस में तो उसको नोटिस उस कंपनी को देना पड़ेगा, रिजल्टेंट कंपनी जिस कंपनी में वो कंपनी मर्ज हुई है उसको नोटिस दे दे एज ए सक्सेसर कंपनी ऑफ दैट कंपनी, फिर तो वो नोटिस वैलिड हो जाएगा न्यू कंपनी के हाथ में। लेकिन अब वो पुरानी कंपनी के हाथ में नोटिस दे देगा तो वो इनवैलिड हो जाएगा। योगेंद्र जी अपना क्वेश्चन पूछें। अजय अजय हेलो। हाँ बताइए योगेंद्र जी। मैं ये पूछ रहा था कि ये 31 मार्च 2021 के बाद जो नोटिस इशू हुआ तो उसकी रिट लगाने का कोई टाइम पीरियड भी है ना? टाइम रिट में कोई टाइम पीरियड नहीं होता, अनड्यू डिले नहीं होना चाहिए बस। अच्छा, कोई रिट इज नॉट एन अपील, रिट इज ओनली टू आस्क फॉर अ राइट, उसमें अच्छा। कोई लिमिटेशन नहीं होती। ओनली थिंग इज कि आपने कोई ओवर एक्शन ले लिया, ये ले लिया, वो ज्यादा ध्यान करना पड़ता है कि वो उसमें नहीं अटक जाए। अच्छा, पंकज जी अपना क्वेश्चन पूछें। पंकज जी ने पूछ लिया था, पंकज शर्मा जी ने। अच्छा, गौरव गुप्ता जी को, गौरव गुप्ता जी को करो। और सर सीए कौशल का वो है कि नोटिसेस फॉर असेसमेंट ईयर आफ्टर 2014-15 व्हिच आर इश्यूड आफ्टर 1 अप्रैल 2021 Does the officer have to comply with section 148A? Yes, हम तो कह ही रहे हैं ना। जोगेंद्र चौधरी जी को म्यूट कर दो। जोगेंद्र जी आप अपने आप को म्यूट कर लें। गौरव गुप्ता जी और संगीता गर्ग, गौरव गुप्ता जी, संगीता गर्ग, दिनेश जैन, प्रवीण गुप्ता, हाँ ये गौरव जी को खोल दो। हाँ जोगेंद्र, गौरव गुप्ता जी बोलिए, आपका म्यूट हो गया। गुड इवनिंग सर। आप अरे वीडियो भी तो ऑन कर लो, पता तो लगना चाहिए सर। वीडियो की ऑप्शन यहाँ भी नहीं आ रही है, सिर्फ म्यूट। ऐसे कैसे हो ये देंगे? चलो चलो बोलिए। वेबिनार मोड में चल रहा है ना? सही। तो इसमें सर मेरे किसी क्लाइंट को सर, अगर बैंकेट हॉल में या ताजमहल होटल में बैठ के वेबिनार सेमिनार हो रहा, सामने वाले को देखने का नहीं पता लगे कौन देख रहे, तो क्या मजा आएगा पता लगे? हाँ जी, हाँ जी गौरव जी। सर 30/6 को नोटिस तो बिल्कुल ठीक लग रहा है, डील भी किया हुआ उन्होंने, जनरेट रजिस्टर्ड पोस्ट से भेजा उन्होंने, और 30/6/2021 की डेट है सर नोटिस पे। इसके इसमें सर जैसे जो जो चीज आपने बताई वैसे वैसे ही इसमें है कि इसमें सिर्फ उन्होंने पीसीआईटी की ही परमिशन लिया हुआ है, सीसीआईटी की परमिशन नहीं है। तो सर इसमें हालांकि क्लाइंट ये चाहता है, उसने आईटीआर भी फाइल किया हुआ है और ड्यू डेट भी किया हुआ है, 14/15 का ही असेसमेंट ईयर है सर, और 30/15 को ITR ऑलरेडी फाइल्ड है। हालांकि असेसी को कुछ नहीं पता है कि किस वजह से ये नोटिस आया, वो उसके मुताबिक जो उसका प्लेन रिप्लाई होता है कि कोई ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं है जो उसने डिस्क्लोज ना की हो ITR में, सिंपल 4480 की ITR। सो माय क्वेश्चन इसके, शुड वी गो फॉर रीजन टू बिलीव विद विद ITO और शुड वी प्रोसीड टू फाइल द, दो क्वेश्चन है सर, या तो ITR जो हमने ऑलरेडी फाइल की हुई है क्या उसी के बेस में लेके चले, या उससे पहले रीजन पता कर लें कि व्हाट शुड बी द प्रॉपर कोर्स सर, या फिर इसको देखो कानून बहुत क्लियर है, जब तक आप रिटर्न फाइल नहीं करेंगे वो आपको रीजन नहीं देगा। सर रिटर्न ऑलरेडी फाइल्ड है, वो बहुत पुरानी है ना, दोबारा 148 के नोटिस के जवाब में रिटर्न फाइल करनी होती है। तो उसके बिना, उसके बिना वो आपको रीजन नहीं देगा, रीजन नहीं देगा। तो सर और आपके पहले क्वेश्चन का आंसर है, बहुत सारे मरीज डॉक्टर के पास जाते हैं कि मैंने तो कुछ किया ही नहीं है, मैं भी मुझे लेकिन फिर भी मुझे दर्द हो रहा कमर में। तो डॉक्टर ढूंढता है ना कि कमर में दर्द क्यों हो रहा होगा इसके, तो वही केस है। अब क्लाइंट बता नहीं रहा भाई क्या किया क्या नहीं किया, कहीं ना कहीं तो कुछ ना कुछ तो है, तो सर जिससे कहानी बनी है। तो सर इसकी वैलिडिटी का भी पहले क्वेश्चन देखनी पड़ेगी, 30/6/2021 की डेट है इसकी। नहीं वो तो है ही है भाई, सवाल उठता है कि क्लाइंट की क्या क्षमता है, क्या कैपेसिटी है, क्या वर्किंग है, इसके बारे में आपको डिसीजन लेना पड़ेगा। अगर आपको लगता है कि क्लाइंट का इशू बड़ा हो सकता है और रिटर्न ठीक सी है उसकी, तो यू कैन गो फॉर ए रिट राइट नाउ। लेकिन लगता है कि छोटा मोटा क्लाइंट है, कुछ होगा नहीं बाद में भी, तो आप रिटर्न फाइल करके रीजन मांग लो, रीजन की ऑब्जेक्शन फाइल करके फिर चले जाना रिट में। ओके सर। तो सर वैलिडिटी को अभी फिर अभी फॉरगो करें कि कल रीजन ले लेते हैं उससे, जैसे मैंने पहले कहा आपने मेरी बात को सुना हो, कई बार रीजन से कोर्ट विशेट होने का खतरा लगता है कि रीजन खतरनाक नहीं निकल आए, बहुत बड़े। सर 148 का नोटिस आया है 30 जून 2021 को, लेकिन ITR फाइल नहीं हो पा रहा है,
saying name doesn't match. All permutation combinations tried. What can be the option, sir? देखो ये तो एक टेक्निकल है, लीगल डिस्प्यूट तो है नहीं। हाँ सर, इसमें क्या अपना हमारा निखिल बता देंगे, निखिल यहाँ पे है, निखिल बता देगा भाई क्या करना चाहिए ऐसे में। निखिल सर, सर आपकी ईमेल आईडी दी हुई है जो नोटिस होते हैं ना उसमें ईमेल आईडी दी होती है, आप वहां पे उनको इन्फॉर्म करो और ग्रीवांस डाल दो बस। ओके, ग्रीवांस भी नहीं जा रही है सर, ग्रीवांस भी नहीं जा रही है ऑनलाइन। बाथरूम में जाते हैं पैनल में पानी नहीं आ रहा है, पता लगा किचन वाला नल जाम हो गया या वो जो प्लम्बर आया था जो उसने घिसाई की थी पानी उल्टा आ रहा है, ये छोटी मोटी चीज चल रही है। डिपार्टमेंट ने इतना बड़ा पोर्टल बदला है 1 जून और 7 जून के बीच में, 2 महीने का टाइम तो दे दो उनको ठीक ठाक करने का नए मकान। नहीं पर सर अपना 28 तारीख को लास्ट डेट हो जाएगा ना सर कल। अरे थोड़ा बहुत काम ईमेल से कर दो ना, रिटर्न भेज दो, आप ईमेल पे भेज दो, एक को बोल दो, आपको मैंने बताया है बहुत सारे आपके पास ऑप्शन है, आप स्पीड पोस्ट से भेज दो। ओके ओके गॉट इट। ओके सर, आई एम समीता गर्ग हियर। और सर मेरा जो प्रॉब्लम है बड़ा कि जैसे किसी और ने ऑलरेडी डिस्कस भी किया कि दैट the portal gives you an option कि आपको बस tax return ही फाइल करनी है, right? तो फिर हम under protest और उसको अब उन्होंने हमें 143(2) का नोटिस दे दिया और उसमें भी हमें टाइम लिमिट दे दी कि 15 तारीख तक आप 31 जुलाई तक आप रिप्लाई करिए। तो सर हम उससे अब हमें उसका रिप्लाई तो करना ही पड़ेगा, तो उसी में ही हमें नहीं मैं बता दूँ, ये बहुत पुराना सेटल जीके एंड ट्राइब शब्द का सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है कि उसने सुप्रीम कोर्ट ने जैसे आज के डेट में रिट आ रही है, बहुत सारी रिट आ रही थी तो सुप्रीम कोर्ट ने एक प्रोसीजर को सेट कर दिया था 148 में कि भाई अगर 148 का आपको कोई नोटिस आता है तो पहले आप सबसे पहले रिटर्न फाइल करिए और रिटर्न फाइल करके असेसिंग ऑफिसर से रीजन मांगिए और असेसिंग ऑफिसर बिफोर प्रोसीडिंग फर्दर इज ड्यूटी बाउंड टू गिव यू रीजंस और रीजन वो देगा तो फिर आप उसके ऑब्जेक्शन फाइल करेंगे। ऑब्जेक्शन फाइल करने के बाद वो स्पीकिंग ऑर्डर से आपके ऑब्जेक्शन के डिस्पोज ऑफ करेगा और अगर वो डिस्पोजल ऑब्जेक्शन आपके रिजेक्ट करता है देन यू हैव गॉट ए राइट टू फाइल ए रिट इन केस यू बिलीव कि आपके ऑब्जेक्शन आर्बिट्रेरी हैं या रिजेक्ट कर दिए या 148 की रीओपनिंग बैड इन लॉ है, देन यू कैन गो इन ए रिट। और अगर आप नहीं करते हैं तो असेसिंग ऑफिसर अपने नॉर्मल कोर्स में 143(2) दे के और अपने आपसे सवाल जवाब पूछेगा, असेसमेंट कंप्लीट करेगा। तो अगर आपके केस में उसने 143(2) दे दिया और अगर क्वेश्चनेयर इशू कर दिया तो आप उसे कहिए कि साहब मेरा जो लेटर है मैंने आपको अंडर प्रोटेस्ट किया है, आपकी ज्यूरिडिक्शन नहीं है, लिमिटेशन नहीं है, आपकी रीजन गलत है, आप मुझे रीजन की कॉपी दीजिए। रीजन की कॉपी मांगने के बाद आप उसमें डिटेल में कानून के अंदर जो आपके पॉइंट बनते हैं ऑब्जेक्शन फाइल करिए and then he is duty bound to dispose of that objection by passing a speaking order. Can I ask sir? हमारे केस में क्या किया है, इससे पहले हमें 133(6) का नोटिस दिया था, 133(6) और उसमें सर 25th मार्च को दिया और उसका रिप्लाई करने के लिए उसने सिर्फ 1 दिन का ही टाइम दिया था। वो तो उसकी मजबूरी थी ना, 31 मार्च को टाइम बार हो रहा था, नहीं तो हाँ जी तो ठीक है, वो तो अलग हो गया ना, वो तो काम खत्म अभी। और उसमें तो आपने आपको उसको उसने उसको ओपन रखा हुआ है, वो कहता है कि इसका नोटिस आप रिप्लाई करें नहीं तो 100 रुपीस पर डे की पेनल्टी है। हाँ वो तो है, वो तो आप क्यों नहीं जवाब दे रहे फिर उसका 136 से जवाब क्यों नहीं दे रहे आप सर? वो उस समय हमारे पास कुछ भी स्टेटमेंट्स नहीं थी ना, कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं थी, जो भी कुछ जाना चले जाए आज दे दो। चलो ठीक है सर, ठीक है। कैन आई आस्क अशोक अशोकी सर, अशोक जी पूछिए आप। हाँ जी ऐसा जैन साहब, हाँ जी हमने एक जो जिस मेल से 148 आया हमने उसी मेल पर रिप्लाई कर दिया कि वी हैव ऑलरेडी फाइल्ड आवर रिटर्न and the same should be treated as return file under 148. So it will not be treated as compliance. And then I said, give me the reasons and we have right to protest against your notice.
जैसे कानून में आप थोड़े ठीक है, लेकिन आज की डेट में प्रैक्टिकल अप्रोच यह है कि आपको 148 की रिटर्न ऑनलाइन ही फाइल करनी पड़ेगी। और उसमें हमने उस लेटर में ये भी लिख दिया कि भाई वी आर नॉट एबल टू फाइल बिकॉज ऑफ द पोर्टल प्रॉब्लम। ठीक है सर, देन फाइन। हां, सो वी हैव रिटन ऑल दीस 3-4 थिंग्स, एट लीस्ट यू नो वी आर कंप्लाइंग विद 30 डेज। आप अब उसका जवाब आएगा, बात कर लीजिए क्या कह रहा है वो। And in the meantime, by filing this letter, can still we file a writ in any case? You can file a writ. तो आप 148 के बाद कर ही सकते हो कभी भी इस letter की। Whether we have replied or not replied is not relevant. That doesn't matter. 148 का जब notice आ गया तो आज की date में 31 मार्च के बाद अगर आपके पास हाथ में notice है। हाँ जी, आपके नोटिस की डेट क्या है? बाद का है, ये है हमारा जून का कोई डेट है, 15 जून। हाँ, वो तो 31 मार्च के बाद के जो नोटिस है सब में रिट फाइल हो सकती है। ओके ओके, ब्लाइंडली। हेलो दिनेश जी, आप पूछिए। हेलो सर, हमारे केस में क्या हुआ है कि क्लाइंट ने पिटीशन फाइल की थी और कल उसे स्टे मिल गया। अब इस केस में हमें अभी भी 148 की रिटर्न फाइल करनी चाहिए या नहीं? कर दो तो अच्छा रहेगा, कोई नुकसान नहीं। तो क्योंकि मैं ऑर्डर में तो उसका खाना लेकर आ जाना, उसमें लिखा है कि रेस्पोंडेंट्स आर रिस्ट्रेंड फ्रॉम कंटिन्यूइंग विद रीअसेसमेंट प्रोसीडिंग्स इन एनी मैनर। रेस्पोंडेंट यू आर ए पिटीशनर सर, तो चल जा कुछ आगे कर, यहां से भाई कम्युनिकेशन हो जाएगा ना, तो ऐसे में फाइल करनी चाहिए? करने में नुकसान नहीं, कर दो तो अच्छा रहेगा। ठीक है सर, मेरे पास चली जाएगी सर। हेलो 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 यस हेलो सर, अब इसका मतलब ये है कि हमें 148 हमें जो मार्च के बाद आया है उस केस में हमें रिटर्न फाइल करके और ऑब्जेक्शन साथ के साथ फाइल करने हैं और साइमल्टेनियसली वी कैन गो फॉर रिट, ये प्रोसीजर फॉलो करना है सर? नहीं, आई विल सजेस्ट कि आप ऑब्जेक्शन फाइल करें नहीं करें। आपको 148 नोटिस आ गया, बेशक रिटर्न डाल दो, नहीं तो 148 के नोटिस के बेस पे चले जाइए वहां पे। ओके, तो रिटर्न का मतलब उसका 148 का रिप्लाई करने की जरूरत नहीं है ना? जरूरी नहीं है, आप रिटर्न फाइल कर दे तो ठीक है, नहीं करने तो भी ठीक है, कर दे तो अच्छा है, कर दे तो अच्छा है। क्वेश्चन है सर, एक एक चीज और पूछनी थी सर, एक क्लाइंट को उसने जो आईडीएस में आया था सर, उसने सरेंडर भी कर दिया था 2013-14, उसके बाद उसी साल का ही नोटिस आया यही, तो अब उस केस में क्या करना चाहिए? कॉल ही उठा लेगा, वही होगा। नवीन जी जरा अपना माइक जरा ऑफ कर दे, आप आपकी आवाज आ रही है नवीन जी। ओके सर, आप म्यूट, नवीन जी आप म्यूट कर ले अपने आपको। देखिए, अगर आपने वो सरेंडर कर दिया है और वही अमाउंट है जी, यू कैन आस्क फॉर अ रीजन, उसके बाद चले जाना रिट में अगर आपको लगता है तो। वही और कोई रीजन उसमें कुछ था ही नहीं सर, हमने वो जो भी अमाउंट था वो दैट इज ऑलरेडी सरेंडर, उसका टैक्स पे करके। बट उस केस में क्या है सर, एक क्लाइंट का तो वो फॉर्म 3 आ गया था सर्टिफिकेट, एक में पेंडिंग ही है, अभी तक आया ही नहीं, हमने सब नहीं नहीं देखिए भाई, आई डोंट नो व्हाट आर द बट मे बी द रीजन, वी आर गोइंग विद अ प्रिजम्पशन कि इन योर असेसमेंट इज बीइंग रीओपन ओनली ऑन द सेम बेसिस ऑन व्हिच अर्लियर एडिशन हैज बीन डन। यस सर, इफ इट इज सो देन अल्टीमेटली दैट 148 विल गेट ड्रॉप। Okay. Okay. Whether that certificate is issued or not doesn't make any difference, sir. No, it doesn't make. We have paid the taxes on that. Whether you have paid or not taxes or not, that doesn't matter because assessment has been completed. We are concerned with the assessment, not with the payment of taxes. Okay. Okay. Thank you. Sir. Sir, one question is regarding the jurisdiction of the assessing officer. Sir, I filed the return in ward 8-3, and now I received the notice from the 61-3. What should I, whether it is a valid jurisdiction of the assessing officer? आपका पैन कहाँ पे है? पैन नंबर तो नो डाउट उसके पास होगा जरूर, जब भी पैन नंबर से इशू करा होगा उसने, फिर वैलिड हो जाएगा। अब जजमेंट आ गई कुछ कि पैन से जुडिक्शन बन जाएगी। सर, आई वांट टू नो द एप्रोक्सीमेट कॉस्ट ऑफ रिट। बड़ा मुश्किल सवाल है। फोन पे बात करनी चाहिए, फोन पे बात कर। ओके सर, थैंक यू सर। सर, हेलो, नमस्कार सर, मेरा क्वेश्चन है। हेलो, हाँ जी। अगर सर 2017-18 का मेरा डिमोनेटाइजेशन का नोटिस आया है कैश डिपॉजिट का, तो अगर वो मैं रेट में जाता हूँ तो वो सपोज क्रैश हो जाता है, तो डिपार्टमेंट प्रोसीडिंग फाइल करके दोबारा भी ले सकता है? अभी 17-18 टाइम बारिक तो है नहीं।
17-18 अमाउंट कितना है? अमाउंट उसमें मतलब पेट्रोल पंप था तो 8-9 करोड़ रुपए जमा है उसमें कैश। कर सकता है दोबारा तो लाई सकते हैं 17-18 दोबारा फ्रोजन की फाइल की तो फायदा, लेकिन आपका आपने कैश डिपॉजिट में एक्सप्लेनेशन तो बना रखी होगी। हाँ वो तो सब ठीक है, एक्चुअली क्या है कि नोटिस आया था डीडीआई से, हमने जवाब दे दिया था, उसने प्रोसीडिंग फाइल कर दी, बट आई डोंट नो कहां से फिर ये नोटिस पर आ गया। नहीं आपने 17-18 की इनकम टैक्स की जो 7-8 करोड़ रुपए जमा कराया सेल परचेज बुक तो कर रखी होगी, सब वो सब दिखा रखा था 24-25। ठीक है उस पर लड़ाई लड़ लेना, अभी तो कैश करा लो एक बार। सर मैं चाह रहा हूँ पहला किसमें क्वेश्चन आंसर ले रहा है, कोई टाइम भी हो रहा है तो क्वेश्चन ले लेंगे। सर संजय गुप्ता जी का क्वेश्चन है, नोटिस इश्यूड आफ्टर 31/3/2021 फॉर असेसमेंट ईयर 14-15, कैन वी फाइल आईटीआर विद पोस्टेड लेटर एंड देन गो फॉर रिट एज 30-day पीरियड एंड्स ऑन 30th। यस यस यू कैन गो, रिट में कोई टाइम लिमिट नहीं है। सर एक क्वेश्चन है सुशील अग्रवाल का, सर कैन आई गेट द पीपीटी एंड फॉर्मेट ऑफ लेटर? Yes, वो तो मैं सर्कुलेट किया हुआ अभी कर दूंगा, 10 मिनट आपको भेज दूंगा, आप कर देना सर्कुलेट सारे ग्रुप को। ठीक है सर, ठीक है। और इनको बोलना मेरे को जरा व्हाट्सएप भेज दें, मेरे इनके पास मेरा नंबर होगा। ठीक है। हेलो सर, दिनेश जैन जी का फोन है, सर इफ वी हैव गॉट स्टे फ्रॉम कोर्ट व्हाट रिप्लाई टू बी फाइल्ड विद एओ, टिल नाउ नो रिप्लाई हैज बीन फाइल्ड टू इनकम टैक्स। स्टे मिल गया तो आपने जवाब दे तो दिया उसको, वो अपना आप ढूंढेगा, कोर्ट का स्टे आ गया अब क्या करेगा, आपको चिट्ठी देगा तो फंस जाएगा, कंटेंप्ट हो जाएगी। कैन गवर्नमेंट इश्यू ऑर्डिनेंस और लॉ ऑफ द पार्लियामेंट, वो तो सर हो चुका है। हेलो सर माय क्वेश्चन इज इफ मेल कम ऑन 22nd July 2021 बट डेट ऑफ नोटिस वाज रिटन 30th 6, वो आपने बता ही दिया सर केस में भी। वो तो बहुत बढ़िया केस है, आप उसको संभाल के रखना, मेल को और पोर्टल की सारी वो जो स्क्रीनशॉट वगैरह लेके रखना, क्योंकि ये तो ऑर्डिनेंस आने के बाद कुछ सरकार उल्टा पुल्टा लिया तो उसमें भी नहीं बच पाएगा ये तो। और ये सर कि इफ वी हैव रिसीव्ड नोटिस बिफोर 31st March 2021 देन एज यू सेड वी शुड गो फॉर द रिट एंड डिस्पोजल ऑफ रीजन देन गो ऑन व्हाट ग्राउंड विल आवर रिट स्टैंड इन हाई कोर्ट एज इट इज अंडर ओल्ड रूल्स व्हाट चांस डू वी हैव इन दिस केस। मैंने पहले बताया, देखिए इसके अंदर पुराना प्रोसीजर लगेगा, पुराने प्रोसीजर में जब हम रिटर्न फाइल करके रीजन मांगते हैं तो रीजन में हम ये ढूंढते हैं कि जो इसने रीजन लगाया है रीजन टू डाउट है या रीजन टू बिलीव है। जैसे मैंने डिमोनेटाइजेशन वाले केस में 17-18 में मैं एक्सप्लेन कर रहा था कि उसमें एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आएगा जब ये बाद में फर्स्ट डेट में निकल जाएंगे, सेकेंड डेट में जब वो दोबारा लिखेगा कि इनके बैंक में इतना कैश जमा हुआ, आई हैव रीजन टू बिलीव। Deposit of cash itself cannot be a ground for reopening because when my turnover is there, then I will say मेरे तो audited balance sheet है, profit and loss account है, उसके वो cash आया तो आपका reason to believe ही गलत है, तो reason to doubt हो गया। तो similarly जब 31 मार्च से पहले आया है आपको जो reason देगा तो assessing officer ने किस वजह से reopen किया, then he has to make, उसके पास कोई ना कोई material तो होना चाहिए। जैसे हम penny stock में कहते हैं कि भाई आप, मैंने देखा इनके रिटर्न में इन्होंने 10 लाख रुपए का कैपिटल गेन इस कंपनी में लिया है, इस कंपनी के डायरेक्टर का स्टेटमेंट रिकॉर्ड हुआ था, उसने एडमिट किया कि मैंने कैश देके चेक लिया है, तो इस टाइप के जब तक एलिगेशन नहीं लगाएगा तब तो रीजन तो सस्टेन ही नहीं होंगे। तो ऐसे केसेज में आधे से ज्यादा केसेज में डिपार्टमेंट के पास जो ये रीजन लिखता है वही बहुत कमजोर होते हैं, वो सस्टेन ही नहीं हो पाते, वो लिख देता उल्टा पुल्टा ऐसे ही। तो इसी केस में जैसे 31 मार्च से पहले है, इसमें पहले ही अपनी रिटर्न फाइल कर दें, रिटर्न फाइल करके जो मैंने एक ड्राफ्ट लेटर दिया वो साथ में देके उसे ऑब्जेक्शन मांग दें। जब ऑब्जेक्शन आ जाए उसको ऑब्जेक्शन को बड़े ध्यान से पढ़ें और एक बहुत टेक्निकली साउंड उसका ऑब्जेक्शन फाइल करें जो रीजन आ जाए, फिर एओ उसके रीजन को डिस्पोज ऑफ करेगा। जब वो ऑर्डर पास करेगा उसके बेसिस पे डिसीजन लिया जाएगा कि ये इट इज अ फिट केस फॉर रिट और नॉट। ओके परमजीत सिंह का क्वेश्चन, बोलिए सर बोलिए। हाँ जी कैरी ऑन कैरी ऑन सर। परमजीत सिंह जी का तो क्वेश्चन का आपने जवाब दे दिया, और सर दीपक कपूर का था हाउ टू ट्रैक व्हेन एओ एक्चुअली अपलोड इट्स नोटिस ऑन ई फाइलिंग पोर्टल, आई थिंक समथिंग एओ अपलोड द नोटिस आफ्टर द डेट व्हिच इज मेंशनड इन द नोटिस, सर ट्रैक कैसे किया जाए इसको? भाई ये तो देखो टेक्निकल साउंड पीपल बताएंगे, अपने कंप्यूटर पे रखें कि कब अपलोड हुआ कब आया, ये तो अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज हुआ है कि अपलोडिंग से आप सर्विस मानना मेरे हिसाब से तो ठीक नहीं है। ईमेल की सर्विस तो मान सकता हूँ कि आपको ईमेल में डाल दिया तो आपको चिट्ठी आएगी, आप खोल के नहीं देखे तो आपकी जिम्मेवारी है। पोर्टल पे कौन सारे दिन 24/7 और बैठा रहता है, पोर्टल खोलता रहे, पोर्टल डिपार्टमेंट का खोलता देखता रहे। सर
सर अशोक कुमार का, कैन वी से दैट आईटीआर हैज ऑलरेडी बीन फाइल्ड एंड द सेम कैन बी ट्रीटेड एंड एज आईटीआर फाइल्ड अंडर सेक्शन 148? सर यस होगा, मैंने आप जवाब दे दिया। देखिए ये लेटर से करते हैं, कोर्ट की पुराने डिसीजन है कि आप लेटर से फाइल करें तो वो वैलिड मानी जाती है, लेकिन आज के जमाने में क्योंकि कंप्यूटराइजेशन है तो आइडियली ये है कि आप रिटर्न को ऑनलाइन ही फाइल करें दोबारा से और उसके एक्नॉलेजमेंट नंबर जनरेट करके लेटर आईओ को दे दें कि मैंने इस डेट को आपको फाइल कर। और सर प्रकाश डी साका है, सर वेदर नोटिस अंडर सेक्शन 148 कैन बी इश्यूड टू ए कंपनी व्हिच इज अंडर मॉनिटोरियम ऑफ एनसीएलटी। ये भी मैंने जवाब दिया है ना कि भाई एओ तो एक बार दे ही देगा पर आपका आप उसके ऊपर कार्रवाई नहीं कर पाएगा क्योंकि मॉरेटोरियम पीरियड में सर का वो सारी प्रोसीडिंग स्टे होती है। और सर रोहित आई हैव ईमेल टू द ईमेल टू द टू आईटीओ द रिप्लाई स्टेटिंग दैट आईटीआर कुड नॉट बी फाइल्ड अंडर सेक्शन 148 द ओरिजिनल रिटर्न वाज फाइल्ड एट द टाइम बार्ड फॉर असेसमेंट ईयर 13-14 प्लीज गाइड। वो आपने बता दिया सर, अब कर दीजिए इसके लिए। दोबारा फाइल 148 का नोटिस आने के बाद रिटर्न दोबारा फाइल करना मैंडेटरी है, नहीं फाइल करेंगे तो उसकी पेनल्टी अलग से आ जाएगी आपके ऊपर। और सर एसएल गुप्ता जी का है, व्हाट इज द स्टेटस ऑफ द नोटिस अंडर इफ द 148 नोटिस इज नाइदर फिजिकली साइंड नॉट डिजिटली साइंड। नहीं, फिजिकली या डिजिटली में फर्क नहीं पड़ता, ओनली है कि डिन नंबर लगा नहीं लगा, डिन लगा नहीं लगा। सर डिन तो लगा हुआ है, सर डिन तो लगा हुआ है, सिग्नेचर की वैलिडिटी कहाँ रह जाती है सर? हाँ जी सर, यदि वो डिन ही जनरेट करता सफिशिएंट है तो सिग्नेचर की जरूरत क्या है सर? तो मैं समझा नहीं कैसे कह रहे हैं सर। डिन तो जनरेट हुआ है, लेटर के ऊपर डिन मेंशन है, लेकिन जो लेटर वो डिस्पैच कर रहा है या पोर्टल पे चिपका रहा है लेटर, वहां तो साइन है ना, फिजिकल साइन है, डिजिटल साइन है? साइन नहीं है ना जी, साइन ही नहीं है। ठीक है, रख लो फिर तो, अनसाइन लेटर इज एज गुड एज नॉट नो लेटर। अकेले सर डिन जनरेट करने से काम चल जाता है, फिर सिग्नेचर की रिक्वायरमेंट नहीं? नहीं नहीं, डिन से काम नहीं चलता, दोनों है, साइन तो करना ही पड़ेंगे सर। वही गुजारिश है, वही मैं आपसे कहना चाह रहा था सर। उसमें लेकिन कई साइन किए होते हैं, आपको नजर नहीं, देख लो नीचे पीछे देख, राइट देख, लगे होते हैं। देख लिया सर, लेंस लगा के देख लिया सर कई बार। आप रख लो पोर्टल पे संभाल के उसको। भाई आपके राय क्या सर इसमें? स्क्रीनशॉट संभाल के रख लीजिए जी। जी वो तो लेटर है सर। ठीक है सर। संजय सिंगला जी का है कि वन प्राइवेट लिमिटेड कंपनी कन्वर्टेड इनटू एलएलपी इन फाइनेंशियल ईयर 1670 कैन डिपार्टमेंट गिव नोटिस अंडर सेक्शन 148 टू एलएलपी फॉर Financial year 1560 when LLP was not in existence. Is notice valid? It is valid, sir. क्योंकि company के नाम का notice LLP को दिया हुआ ना। उल्टा अगर उल्टा करेगा तो भाई invalid हो जाएगा, company तो existence में नहीं है। Sir अशोक गर्जी का है, what should be done if the notice issued for 1718 in June 21 with the language reason to believe? ठीक है, फिर क्या दिक्कत है? तीन साल से ऊपर हो गया ना। और सर लक्ष्मी नारायण अग्रवाल का है, व्हाट इज द लीगल वैलिडिटी ऑफ नोटिस रिसीव्ड ऑन ईमेल ओनली वेदर फिजिकल डिलीवरी और सेक्शन 148 मैंडेटरी? ईमेल इज वैलिड सर्विस नाउ under the new IT rules. पर मैं सर दूसरे चैट बॉक्स में भी देख लेता हूं कि कोई क्वेश्चन। दो लोगों ने हाथ खड़े किए हुए, संजय सिंगला जी ने और वरुण नारनौली जी ने, उनको अनम्यूट कर दो तो पूछ लेते हैं। सर मैंने परमिशन दी हुई है। हेलो, गुड इवनिंग सर। सर मेरे केस में 143(3) में असेसमेंट हुआ था, असेसमेंट ईयर 13-14 का, उसमें कैश के ऊपर दोबारा नोटिस दे दिया 148 में कि आपने कैश जमा करवा रखा, जबकि हमारी कैश सेल होती थी, तो क्या नोटिस ठीक है? गलत है वो तो, आप खुद ही कह रहे हैं गलत है, कैश सेल होती थी। तो 3-3 में केस भी असेसमेंट है और अब 13-14 असेसमेंट ईयर का नोटिस अब 148 में दे दिया, टूट जाएगा। थैंक यू सर। वरुण जी अपना क्वेश्चन पूछें।
वरुण जी अनम्यूट करें। हो गया सर, आंसर मिल गया, वो फाइलिंग के ऊपर था कि रिटर्न अपलोड नहीं हो रही थी। अब सतीश जी समाप्त करते हैं, टाइम इज ओवर नाउ। सर वैसे तो कोई क्वेश्चन उसमें आपके सर सभी के जवाब दे दिए मैंने, एक बार सभी गो थ्रू कर लिया, कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं लग रहा जो बहुत ज्यादा, क्योंकि आपने सभी क्वेश्चनों के जवाब दे दिए। हां रिपीटेड हो रहे हैं ज्यादातर क्वेश्चन। अच्छा मैं सतीश जी इतना ही कह दूं सभी को, देखिए क्या है, ये सुनामी से आई है, वो मुझे लगा सभी के पास सुनामी सी है ये 148। नॉट टू गेट सुनामी का जवाब यही होता है कि धीरज रखें, समझने की कोशिश करें, जो मैंने बात बताई है कि 31/3/21 है, उससे पहले या बाद की बात, क्या इशू आ सकता है और क्या नहीं आ सकता, और आप कहाँ पर खड़े हैं एज ए चार्टर्ड अकाउंटेंट, एज ए प्रोफेशनल, आई बिलीव ईच वन ऑफ अस नोज। और क्लाइंट से बात करने के बाद ये आइडिया लग जाता है कि क्या इशू अटका। 99% केस में क्लाइंट को या खुद को आइडिया होता है कि ये इशू अटकेगा, यहाँ आएगा, उसकी जजमेंट कॉल ले लें। आपको लगता है कि ये बिल्कुल ही बदतमीजी है और आप बिल्कुल ठीक हैं, फिर तो कोई दिक्कत है नहीं, लड़ाई लड़के जीत सकते हैं आप जब कभी लगेंगे। लेकिन क्योंकि वो रेगुलर असेसमेंट का प्रोसीजर टाइम कंज्यूमिंग और पेनफुल होता है, और उसके अंदर से अंदर तो अगर आपको लगता है कि वहाँ पे चांसेस नहीं आएंगे, तो देन देयर यू हैव टू स्टेजेस टू फाइट आउट इन द कोर्ट। वन स्टेज इज दैट इमीडिएटली, जो मैंने कहा 31/3/21 के बाद के नोटिस है, उसकी स्टेज इमीडिएटली लड़ाई लड़ी जा सकती है। दूसरी स्टेज ये होगी कि जिसका मन स्टेज पर नहीं हो तो वो दूसरी लड़ाई रीजन ले ले, रीजन का ऑब्जेक्शन फाइल कर दे, डिस्पोजल ले ले, उसके बाद वो कॉल ले ले कि भैया नहीं। तो ये दोनों ऑप्शंस अवेलेबल हैं डिपेंडिंग अपॉन क्लाइंट की क्या वर्किंग है, क्या रिलेशनशिप है, क्या कितना बड़ा इशू है। एक ही चीज ध्यान रखना कि अगर अमाउंट बड़ा, रीजन खतरनाक होते हैं, तो कई बार बाद में कोर्ट वीशेट नहीं होता। तो दैट्स वाई आई थॉट कि प्रेफरेबली एट द अर्लीस्ट स्टेज जाना चाहिए। लेकिन किसी भी प्रोसीजर में आपको डिसएडवांटेज नहीं होगा, मतलब आपका राइट खत्म नहीं होता कहीं पे, ये जरूर ध्यान रखने के बाद। तो ये ऐसा नहीं है कि कोई नुकसान हो जाएगा, ये हो जाएगा, ऐसा कोई लॉस नहीं होता। सर आई वांट टू ऐड वन मोर थिंग, अपने सारे पे जरूर है, सर आई वॉन्ट टू एड टू ऑल प्रोफेशनल ब्रदर्स कि जब भी आप अपना इशू या कोई भी 148 का नोटिस किसी क्लाइंट का हैंडल कर रहे हैं, तो आप उसे दिल से ना करें, प्रोफेशनली हैंडल करें, और यू मस्ट चार्ज योर फीस ऑल्सो। ऐसा नहीं है कि आप फीस ना नहीं बोले, ये तो अपने घर के हैं, अपने बहुत 20-15 साल से हमारे क्लाइंट हैं, वो हैं, एवरीवन हैज टू चार्ज द फीस। मेरा अपना मानना ये है कि प्रोफेशनली हैंडल करें सर, क्योंकि कोई किसी वकील के आप चले जाओ, वो सबसे पहले कहता है मेरी फीस दे दो, किसी डॉक्टर के चले जाओ जी पहले आपने जमा करा दिया नहीं, सबसे पहले होता है। हम प्रोफेशनल कहते हैं, हम चार्ट अकाउंटेंट कहते हैं वी विल टेक लेटर ऑन, लेटर ऑन बाद में, लेटर लेटर लेट ही जाता है। This is my sincere advice to every professional brother. Thank you, sir. सर मेरा सवाल है, सर यहाँ जी अग्रवाल साहब बताइए, जेके जी। सर आपने जो पिटीशन डाली है, कुछ में स्टे हो गया है, और अल्टीमेटली 2-3 महीने बाद ये नोटिस क्वैश हो जाते हैं, तो सिर्फ बेनिफिट ये जिन्होंने कोर्ट में गया उन्हीं को मिलेगा, या सरकार सबको बेनिफिट दे देगी? नहीं, सबको नहीं दे पाएगी, क्योंकि सर वो ग्राउंड तो वही रहेगा कि नोटिस बाद में इशू हुए। नहीं, वो एक चैलेंज है अपने आप में कि देन कि कितना सस्टेन होगा, क्या होगा, क्योंकि जो लोग गए उन्हीं को तो उसी के जजमेंट आएगी ना कि उनके केस, उनके नोटिस क्वैश होंगे ना। तो इसका मतलब फिर न्याय घर तक नहीं पहुंचाना चाहिए, जो बड़े लोग हैं वो जिनको अफोर्ड कर सकते हैं पहुंच गए, जो छोटे केस थे नहीं बनते फिर उनको लड़ना है, मतलब वो हाईकोर्ट जा नहीं सकते। अग्रवाल साहब, अग्रवाल साहब, इंडिया की पॉपुलेशन कितनी है सर? वो तो काफी हो गई है। और कितने लोग रिटर्न भरते, कितने लोग रिटर्न भरते हैं सर? वो सरकार ने नोटिस कितने किन लोगों को दिया? अगर वो अपने आप को छोटे मानते हैं तो फिर सरकार बड़े कौन है इसमें? नहीं सर, इशू ये है कि जो इक्वालिटी ऑफ जस्टिस का है वो कहीं फुलफिल नहीं हो रहा सर, वो है। अगर मैं इसकी परिभाषा रिवर्स में लेके जाऊं तो जो एडवर्स आया जाए सबके ऊपर लगा देंगे फिर? नहीं नहीं, वो तो जिनको इशू हुए फिर तो रहेंगे। ये तो पॉसिबिलिटी नहीं है ना, फिर बहुत सारी जजमेंट आती रहती है, ऐसी होती है। देखो समय बताएगा क्या होगा इसके बारे में,
वो इट विल ऑल डिपेंड कि कहाँ क्या क्वेश्चनिंग होती है, किस ग्राउंड पे होती है और क्या वर्किंग निकल कर आती है. तो चैलेंज तो टाइम विल टेल ओनली. बट ये मान के चलना टैक्स पेयर 135 करोड़ जनता में 5 करोड़ 6 करोड़ टैक्स पेयर और उसमें से 3 करोड़ जीरो टैक्स पेयर रिटर्न भरने वाले में से. तो अब ये मान के चलना कि अगर आज की डेट में स्टैटिस्टिकल डेटा देखा जाए टैक्स पेयर का, तो अपने आप में एक बहुत बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आता है कि इंडिया जैसे देश में पता लगा 1 करोड़ से ज्यादा के रिटर्न भरने वाले 60,000 लोग हैं. ये क्वेश्चन हो रहा है. हाँ, हांसी दीजिए. सोनिया शर्मा का 148 नोटिस डेटेड 30th June 2021 14-15 असेसमेंट ईयर रिसीव्ड ऑन 1 July 2021 विदाउट मेंशन ऑफ द पेन नंबर नो डिड मेंशन ओनली साइंड बाय एओ नोटिस इश्यूड अंडर नॉन कैटेगरी पेन नो नोटिस अपीयर्ड ऑन ई फाइलिंग पोर्टल टिल डेट हाउ टू प्रोसीड. ये बिल्कुल इनवैलिड है, इसमें सोचने की बात ही नहीं है. जब डिन नहीं है तो नोटिस ही बेकार है, रद्दी है. सर विद दीज वर्ड्स सर टाइम की परमिशन है, अदरवाइज सर क्वेश्चन भी खूब आ सकते हैं और उससे ज्यादा सर आपकी तो कैपेसिटी मालूम है कि आप तो पूरी रात भी जवाब दे लेंगे. पर आप नहीं सकते ये सभी उनको मालूम है कि हम सब सीए फैकल्टी को कि आपसे तो पूरी रात जवाब सर लीजिएगा, आप नहीं सक सकते. सर मेरी अपनी ओपिनियन है, आप कंक्लूड करा जाए बेटर है क्योंकि ऑलरेडी 15 इज देयर और 2 घंटे से लगातार प्रोग्राम चल रहा है तो क्वेश्चन तो अनएंडेड है. तो भाई सुधीर जी में आ रहा था कि क्वेश्चन अनएंडेड है पर उससे ज्यादा सर की कैपेसिटी है कि उनसे कितने भी टाइम तक जवाब दिया. क्वेश्चन एक्चुअली रिपीट क्वेश्चन रिपीट है मैक्सिमम क्वेश्चन. बट मैं एक सजेशन दे दूंगा, किसी का कोई स्पेसिफिक इश्यूज वगैरह क्वेश्चन है तो मेरे को व्हाट्सएप पे डाल दे, टू माय बेस्ट कैपेबिलिटी आई विल ट्राई टू आंसर अगर किसी को लगता है कि कोई क्वेश्चन रहेगा. टैक्स सेवी के मामले में जितने आप है क्योंकि सर जूम भी आपने ही सिखाया था और मुझे बहुत पहले की ध्यान है कि हम जब जयपुर में थे तो मेरे को सुधीर को आपने बीबीएम मैसेंजर पे सिखाया था कि किस तरीके से करते हैं. आपको भी ध्यान होगा, आप तो डेट भी बता देंगे सर कि जयपुर में वो कौन सी डेट थी. इसीलिए नहीं पूछना और बाकी सबके मेरे हिसाब से जितने भी ऑडियंस हैं सबके अपने कंफ्यूजन दूर हो गए, मेरे भी इटसेल्फ 2-3 कंफ्यूजन थे वो भी दूर हो गए. और रियली थैंकफुल टू आवर टुडे सेशन चेयरमैन सुधीर जी, अजय जी, सतीश जी एंड निखिल जी जिन्होंने अपना पूरा पार्टिसिपेशन करा और इस सेमिनार को सक्सेस बनाने के लिए अपना योगदान दिया. एंड थैंकफुल टू ऑल द ऑडियंस जिन्होंने अपना टाइम करके और टाइम देकर और इतना कन्वर्सेशन करके अपना भी जो कन्फ्यूजन थे वो भी दूर किए और जो ऑडियंस है उनके भी दूर किए. एंड वंस अगेन आई थैंकफुल टू आवर मेंटर श्री वेद जैन जी, थैंक यू सो मच. थैंक यू सर, थैंक्स अ लॉट. थैंक यू सर.